Very good morning to everyone. Good morning. Welcome good you morning. all. Okay. Our chief guest is arriving in next 10 minutes. So let me introduce you all to our competition gurus. First of all, I would like to introduce Mr. Jatin Arora, director of Unison Institute. He studied electronics engineering from PEC Chandigarh. As he himself faced the cutthroat competition and emerged out as a top ranker, Jatin sir knows exactly what it requires to be successful. Thank you, sir, for giving the students competitive environment and motivating them from time to time. Let's welcome Jatin sir. Sir, please unmute. Thank you, Nidhi. And a very warm welcome to everyone, to teachers, to all the topper students, to all the current students, and to all the parents community as well. A very heartiest welcome to everyone. Thank you. Okay. Next, we have Vishal Sood, sir, HOD of Mathematics. Vishal, sir, has more than 20 years of experience of teaching maths. He is maths genius. He helps students explore different methods and approach to solve complex mathematical problems in a simpler way. He uplifts students academically as well as morally. You are an integral part of Unison, sir. We welcome you, sir. Thank you, ma'am. Thanks a lot. Next, we have Ravi Roy, sir, HOD Biology. Sir has a degree of PhD Science. Having more than 35 years of teaching experience of biology and NEET coaching, many students who have taken coaching from Ravi sir have cleared NEET and serving as senior medical officers. He has received Award of Excellence by Ministry of HRD, Government of India, for coaching class 11th and 12th students and giving excellent results. We are grateful to have you, sir, as an important part of Unison. We welcome you, sir. Thank you. Thank you to all of you. Good morning. Good morning to all of you. Next, we have Amit Kalra, sir, HOD Chemistry. He is MSc in Chemistry from Punjab University. Sir is teaching chemistry from last 15 years. He loves to interact with budding aspirants, solving their queries. His friendly and calm nature makes him one of the most favorite teachers at Unison Institute. We are very glad to have you here today with us, sir. We welcome you, sir. Thank you, ma'am. And good morning to all of you. Then we have Virinder, sir. HOD Physics. Virinder sir has vast teaching experience as he started his career at a very young age. After obtaining his M.Tech degree in Electric Power System from IIT Delhi, he is serving as a mentor in the domain of physics from last 10 years. Sir has worked with some of the top-notch institute of New Delhi and Kota. Sir, we are obliged to have you here. We welcome you, sir. Thanks a lot, ma'am. Thank you, everyone, for inviting me here. And then we have our proud achievers, Kuldeep. Let's welcome our proud achiever, Kuldeep. He scored 97.2% in 12 and perfect 100 in maths. Secured All India rank 17,000. Currently pursuing B.Tech from PEC in Electronics and Communication. He received 21,000 scholarship from Governor of Punjab, Shri V.P. Singh Bidnor, for securing 97.2%. Not only this, he is also the president of non-profit organization that is Voyagers in PEC and ex-president of Rotaract Club. Also, he has recently got placed in ZS Associates, renowned MNC, at a very handsome package. So, congratulations, Kuldeep. Thanks a lot, ma'am. Thanks a lot. Then we have Ishita. Ishita made us proud by scoring 96% in class 12 board, 95 in maths, 95 in physics, 95 in chemistry. Ishita, as you have always been a hard-working student, we were sure that you would emerge out as a topper one day. So many, many congratulations to you, Ishita. We welcome you here. Then we have another topper, Drishti. She is as intelligent as cheerful. The ever-smiling Drishti scored 94% in class 12, 95 in maths, 94 in physics, and 88 in chemistry, and made us proud.
apart from academics. She has always been an active participant in co-curricular activities as well. So heartiest congratulations to you, dear. Thank you so much, ma'am. Okay. Now, by the time chief guest is arriving, I want to ask Virender sir. Sir, what is the value worth of top AIR? जैसे बहुत क्रेज है कि हाँ हमें ऑल इंडिया रैंक बहुत अच्छा लेना है. सो व्हाट इज द रीजन एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ टॉप एआईआर ऑल इंडिया रैंक? वेल, आई ऑलवेज से वन थिंग दैट इंजीनियरिंग इज नॉट स्टडीज, इट इज एन एटीट्यूड जो आप डेवलप करते हो थ्रू आउट द कोर्स ऑफ 4 इयर्स. सो जब आप एक अच्छे कॉलेज में जाते हो, से IIT और अ टॉप इंस्टीट्यूट से NITs या ए ग्रेड कॉलेजेस लाइक पैक, तो वहां पे तो आपको एक्सपोजर मिलता है. तो जो परफेक्ट एक्सपोजर आपको मिलता है उससे आपका अपना एक एटीट्यूड डेवलप होता है विच एट द एंड टर्न्स अप इनटू अ ग्रेट एटीट्यूड, आपको सक्सेस दिलाता है वो एटीट्यूड. सो फर्स्ट पॉइंट इज आई फील इट्स अ एटीट्यूड. सेकेंड थिंग आई फील कि जब आप एक अच्छे कॉलेज में जाते हो तो वहां पे जो आपको एक्सपोजर मिलता है, जो टॉप ब्रेन्स ऑफ इंडिया जो वहां से निकलते हैं, जो आपके प्रोफेसर्स हैं, जो आप ये कह लीजिए कि इंडिया के टॉप मोस्ट एमिनेंट साइंटिस्ट एंड प्रोफेसर्स, वो आपको वहां मिलेंगे, आपको उनसे पढ़ने का मौका मिलता है. यू लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स देयर. तो एक अच्छे कॉलेज में जाने की अपनी एक इम्पॉर्टेंस होती है. आफ्टर दैट स्टूडेंट जब भी जाता है कॉलेज में तो उसके माइंड में हमेशा एक चीज रहती है, इट्स अबाउट प्लेसमेंट, कि प्लेसमेंट्स कैसी होंगी. सो अगर हम टॉप कॉलेजेस का देखें तो टॉप कॉलेज में अगर एक बच्चा पढ़ के निकलता है, अगर एक अच्छी बीटेक डिग्री सपोज उसकी IIT से है या NIT से है, तो ऑटोमेटिकली वो अपने आप में एक ब्रांड होता है. तो जब प्लेसमेंट्स के लिए जाता है तो उसे अपने आप को ज्यादा प्रूव नहीं करना पड़ता. मेनली उसे जस्ट अपने जो उसने 4 साल में जो सीखी है चीजें कुछ वो डिस्कस करनी पड़ती है इंटरव्यूज में, पर बहुत ज्यादा अपने आप को प्रूव नहीं करना पड़ता. सो ऑटोमेटिकली आपका 50% काम पहले ही हो जाता है व्हेन यू एंटर इनटू अ गुड कॉलेज. तो प्लेसमेंट के टाइम पे आप बड़ा इजीली एक अच्छे पैकेज के साथ निकल सकते हैं. एंड आफ्टर दैट वन मोर थिंग आई फील इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंशन हियर कि जब एक आप अच्छे कॉलेज से जाते हो ना, मान लीजिए अगर हम IITs की बात करें, तो IITs का एलुमनाई नेटवर्क इतना स्ट्रांग है, थ्रू आउट वर्ल्ड यू विल नॉट इवन फाइंड अ सिंगल कंट्री, not even a single company where no IITian or a top NITian is placed. So just imagine, आप अगर किसी कॉलेज में जाते हो या किसी कंपनी में जाते हो, किसी कंट्री में बाहर जाते हो, so somewhere somehow अगर आपको एक आपका पुराना alumni वहां मिलता है एक अच्छे कॉलेज का, तो आपको वैसे ही एक एडवांटेज मिल जाती है. आप प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ग्रो करते हो, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में काफी एडवांटेज मिलते हैं इन चीजों की. So आई फील कि ये सभी पॉइंट्स हैं जो एक अच्छे कॉलेज आपको प्रोवाइड करता है. तो टू कंक्लूड दिस थिंग आई वुड लाइक टू मेंशन वन थिंग कि बच्चे को टारगेट हमेशा ऊंचा करना चाहिए. बिकॉज अगर आप टारगेट ऊंचे रखोगे, आप एक अच्छे कॉलेज के लिए टारगेट करोगे, तो ऑटोमेटिकली आपका आप ये लगा लीजिए कि आपका करियर वैसे ही सेट हो जाता है. आपको मान लीजिए टॉप मोस्ट चीज नहीं भी मिली, आपने मेहनत की, सपोज अनफॉर्चुनेटली आपने जो टारगेट किया वो नहीं मिला, स्टिल जो आपको मिलेगा ना वो बहुत अच्छा होगा. तो फॉर स्टूडेंट्स आई वुड लाइक टू गिव देम एडवाइस दैट ऑलवेज एम हायर एम्स लेकर चलिए, IITs को एम लेकर चलिए, लाइफ में बहुत अच्छा आप सक्सीड करेंगे. थैंक यू सर, very valuable inputs you have given. Our chief guest has just entered. A very warm welcome to you, sir, and greetings from the Unison family. Let's welcome Vivek Atre, sir. Vivek Atre, sir, is an Indian author, motivational speaker, and IAS officer, and ex-DC Panchkula. He joined the Indian Civil Services after graduating from NIT Kurukshetra as an electronics engineer. Sir worked as an Indian civil servant for 25 years. During his tenure as an IAS officer, Atre sir undertook a number of reforms in the areas of digital governance, investment promotion, education, tourism, and sports management.
He was directly involved with the development of Chandigarh IT Park. He took voluntary retirement to pursue his passion and for speaking and writing as a full-time profession. He is the author of 3 books titled Finding Success Within 52 Life Skills for Young Indians, Move On Bunny, Doveji Bounces Back. He is a motivational speaker too and has several TEDx talks. Atre sir is also involved with a number of societies and organizations. He has been organizing the annual JP Atre cricket tournament. He encourages the younger generation to adopt a cheerful, positive and multidimensional approach to their lives through his motivational talks all over India. Let's welcome our guest of honor, Vivek Atre sir. We are highly obliged to have you here with us today, sir. Sir, our students and parents wants to hear some motivational lines from you. Thank you very much for the warm welcome. It's a pleasure for me to be here. I have been to the Unison function in Pinjore once last year, I think. It was wonderful to be there. And I'm very happy to be speaking to all of you. So I'll speak in a mix of English and Hindi. And let me start with some English and some points. You mentioned my book, Finding Success Within. So what is success and what is happiness? We'll talk about that. The goal of life is not the job. The goal of life is not cracking the competition. The goal of life is not marks. The goal of life is not even success. The goal of life is happiness. Unless you are happy with your life from within, you are not successful. Let us take the example of the most powerful man in the world, Mr. Donald Trump. Now, Mr. Donald Trump does not look happy at all. And he's the most powerful man in the world. The previous president of the United States, Mr. Barack Obama, was a different man. Extremely calm and gentle and smiling all the time. And even today, when he's not the president, he's an inspiration. He's a very good speaker also. So power has nothing to do with happiness. Power also has nothing to do with success. Success, true success, is that success which gives you permanent joy. Permanent joy doesn't come from a mango or a chocolate. We are very happy to eat a mango, very happy to eat a chocolate, golgappas, whatever we love. But it gives only pleasure for 5 minutes, 10 minutes max. Not more than that. And if you eat too many mangoes, then you will have a stomachache and it will not give pleasure anymore. Too much of material things, too much of worldly things, too much focus on material acquisition. Kya hota hai material acquisition? Material acquisition hota hai property, car, house, money. In sab cheezon pe zyada focus karne se nuksaan hota hai. Hamari life koi balanced life nahi hoti, happy life nahi hoti. Power, money and fame. Power, money and fame are fleeting. Fleeting ka matlab hai temporary. ट्रांजिएंट, आज है कल नहीं है. हमें कहां की लड़ाई जीतनी है, कौन सी लड़ाई जीतनी है, कंपटीशन में सक्सेसफुल होने के लिए भी. मन की लड़ाई, माइंड. द बैटल फील्ड ऑफ कुरुक्षेत्र ऑफ द महाभारत इज एक्चुअली इन आवर माइंड. हमारे अंदर की लड़ाई है, हमारे अंदर के कौरव और हमारे अंदर के पांडवों की लड़ाई है. और कहते हैं कि पिंजौर में भी पांडव आए थे और आप लोग आसपास के हैं या पिंजौर में इंस्टीट्यूट है. तो पांडवों की तरह हमें अपनी अच्छाइयों को आगे लाना है और बुराइयों को हमें पछाड़ना है, मतलब डिफीट करना. सो एवरी डे इज अ बैटल ऑफ द माइंड. रात तक शाम तक हमें देखना है कि हमने आज कितनी अच्छी बातें की और कितनी बुरी बातें की. वी हैव टू एनालाइज आवरसेल्फ, इंट्रोस्पेक्शन, अंतर मन को देख के कि आज मैंने 3-4 बारी अननेसेसरी किसी को डांटा, अननेसेसरीली किसी को जोर से बोला, अननेसेसरीली मैं इरिटेट हुआ या हुई और मुझे गुस्सा उस टाइम नहीं करना चाहिए था. कहते हैं कि अगर शब्दों से कोई मार करता है तो वो ज्यादा चोट लगती है. तो एक कोई मजाक की बात कर रहा था, वो कहते हैं छोटे मोटे जो झगड़े हैं ना वो मारपीट से ही सुलझा लेने चाहिए, क्योंकि अगर कोई बुरी बात जोर से कह देता है तो उसकी चोट ज्यादा लंबी रहती है. दैट इज अ जोक. द पॉइंट इज दैट वी आर नॉट टू बी अग्रेसिव इन द माइंड. माइंड में हमें दूसरों के प्रति जेलसी रखने से हमारी एनर्जी डिसिपेट हो,
हमारी एनर्जी कम हो जाती है. वी आर नॉट एबल टू फोकस ऑन आवर लाइफ बिकॉज वी आर जेलस ऑफ सो एंड सो. पेरेंट्स ऑल्सो, सम पेरेंट्स आर ऑल्सो वॉचिंग दिस शो आई नो, पेरेंट्स को ज्यादा कंपेरिजन नहीं करना चाहिए दूसरे बच्चों के साथ अपने बच्चों का. अगर हम कंपेयर करते हैं कि देखो वो ऐसा है तुम कैसे हो, नॉट अ गुड आइडिया. अगर आप करते हैं तो उसको मीनिंगफुल वे में करना है कि देखो उसने कितनी मेहनत की है, तुम भी मेहनत करो तो तुम्हें भी अच्छा कुछ मिलेगा रिजल्ट, वो ठीक है. लेकिन अगर हम क्रिटिसाइज करते रहें और उनको डाउन धकेलते रहें तो बात नहीं बनती. तो मोटिवेशन ये है आज का कि हमें माइंड की लड़ाई कैसे जीतनी है. हाउ डू वी विन द बैटल ऑफ द माइंड. वी हैव टू एक्चुअली इंट्रोस्पेक्ट, थिंक कि हम कहां गलत है, हमारी कमियां क्या है. वर्ल्ड में कोई परफेक्ट नहीं है, ना मैं हूं ना आप हैं. वैसे आप हो सकते हैं, मुझे पता नहीं है, लेकिन ज्यादातर लोग इंडिया में या वर्ल्ड में जो इस दुनिया में आए हैं वो परफेक्ट नहीं हो सकते, क्योंकि हम इंसान हैं, इंसान से गलतियां होती हैं. लेकिन हम इम्प्रूव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये है असली बात. अगर हम लेट्स से हम किसी चीज में 40% अच्छे हैं, क्वालिटी ले लेते हैं कोई, मान लो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं आपके, कम्युनिकेशन स्किल्स आपके, आपको अगर कोई असेस करे तो बोलेगा हाँ 40% के करीब आपके हैं कम्युनिकेशन स्किल्स के नंबर. अगर कल परसों या अगले साल तक मैं इसको 60 तक ले आता हूं, इसका मतलब मैं अपने कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव कर रहा हूं. अब मैं एक पब्लिक स्पीकर हूं, आपको मैं लेक्चर दे रहा हूं, अगर आप ये लेक्चर 20 मिनट का दे सकते हैं तो आप इस एज में बहुत आगे हैं. और अगर मैं आपकी एज में था जब स्टूडेंट्स की एज में, पेरेंट्स की एज का तो अभी भी हूं मैं, लेकिन जो स्टूडेंट्स की एज का था मैं, तो मुझे लगता था कि मैं इतनी स्पीच नहीं दे पाऊं. लेकिन अब मैं एफर्टलेसली कम से कम 2-3 वेबिनार्स मेरे रोज होते हैं, या जब लॉकडाउन नहीं होता तो रोज एक ना कहीं कोई सेशन मेरा होता है. तो पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स, राइटिंग स्किल्स, ओरल स्किल्स एंड इवन एक्सप्रेशन, पर्सनालिटी, बॉडी लैंग्वेज, ये सब काउंट करता है. हमें कितने नंबर आए और कितनी हमें नॉलेज है, उसके साथ साथ हमें अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पे भी काम करना है. परफेक्ट कोई नहीं है. इवन बराक ओबामा या अटल बिहारी वाजपेयी, जिनको कहते हैं कि सबसे बढ़िया स्पीकर थे आज तक के, ओबामा और वाजपेयी, लेकिन वो भी परफेक्ट नहीं हो सकते, इंसान है. तो क्या होता है, हमें इंप्रूव करना है दिन प्रतिदिन. अगर 2020 में हम सोचते हैं कि ये साल बड़ा खराब है, ये बड़ा कुछ हो गया, पैंडेमिक हो गया, फलाना हो गया, लेकिन हम तो हैं और हम अपने आप को इस साल में जितना इंप्रूव कर सकते हैं, हो सकता है और किसी साल में हमें टाइम ना मिले. 2020 में अगर आप इंप्रूव नहीं हो सकते तो इसका मतलब आपको और किसी वर्ष में टाइम नहीं मिलेगा. 2021 में फिर आप वही भागदौड़ कर रहे हो. अभी आप ऑनलाइन हैं, अभी आप घर पे हैं या जो भी कर रहे हैं, यू हैव मोर टाइम टू रीड बुक्स, टू इंप्रूव योर लैंग्वेज स्किल्स, टू इंप्रूव योर मेंटल एबिलिटीज, टू इंप्रूव योर स्ट्रेंथ ऑफ माइंड, कैरेक्टर, क्रिएटिविटी, ये सब क्वालिटीज में हमें इंप्रूव होना है. और अगर हम मेहनत करेंगे, 2020 अभी 4-5 महीने बाकी हैं, तो हमें कुछ कर सकते हैं. फिर भी 3.5 महीने बाकी, वी कैन डू समथिंग इवन नाउ. व्हाई डोंट वी मेक अ काइंड ऑफ प्रॉमिस टू आवरसेल्फ्स कि आने वाले 3 महीनों में मैं अपने कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव करूंगा, मैं अपने गुस्सा करने की टेंडेंसी को मैं कम करूंगा. जो गुस्सा करते हैं वो कोई बहुत अच्छी बात नहीं है. अगर कभी कभी कोई गुस्सा करता है महीने में एक बार तो वो तो ठीक है, लेकिन अगर कोई दिन में 6 बार गुस्सा करता है उसका असर भी नहीं होता. कोई मदर अगर अपने बच्चे को डांटती है, मदर को तो डांटना ही पड़ता है, लेकिन 6 बार ही डांटने से वो बच्चा इज नॉट इफेक्टेड बाय, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा. कभी कभी जोर की डांट पड़ने से वो डरता भी है. तो हमारे अंदर अगर ये गुस्सा करने की टेंडेंसी है उसको इंप्रूव करना. और वैसे भी हमें पॉजिटिविटी दिखानी. अगर एक कमरा है, उस कमरे में अच्छी दीवार है, अच्छा कुछ है, सब कुछ है, फूल वूल है, लेकिन एक दीवार के ऊपर एक काला सा निशान लगा हुआ है, एक अच्छे कमरे में एक जगह कोई काला सा निशान लगा हुआ है दीवार पे,
और हम सारे दिन उसी को देखते रहें, उसी पे फोकस रखें, यही सोचते रहें कि ये बड़ा खराब है, ये पार्ट ऑफ द रूम, तो जो 99% अच्छा है उसको हम नहीं सोच रहे। इट मींस कि हमारा जो फोकस है वो नेगेटिविटी की तरफ। अब हम अगर कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और हम अपने डर के ऊपर, अपनी वरी के ऊपर, अपनी नेगेटिविटी के ऊपर फोकस करेंगे तो फिर हम आगे कैसे बढ़े। हमें उसको पहचानना है कि हमारे अंदर ये कमी है, उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करें। कोई सब्जेक्ट है, कोई पर्सनैलिटी ट्रेट है, कोई नेगेटिव थिंकिंग है, उसको इम्प्रूव करना बहुत जरूरी है। एक और मैं यंग लोगों को राय दूंगा कि बुक्स जरूर पढ़िए, पढ़ाई के अलावा और भी बुक्स पढ़िए। बुक्स पढ़ने से आपको नॉलेज बढ़ती है, पर्सनैलिटी डेवलप होती है और आप किसी से भी लाइफ में बात करने में झिझकेंगे नहीं। You can speak to anyone with confidence and flair because you have read books. I have read books. That's why I'm able to speak to you because I know that I have read these books. They are within me. I have written 3 books, ma'am ne bataya. Lekin otherwise, I am able to speak confidently because of my reading. Reading. So, aap books padhiye, usse na sirf speaking aayegi, aapko awareness aayegi, aapko knowledge aayegi, aapki personality achhi hogi. युवल नोआ हरारी एक ऑथर है, हरारी ने एक बहुत 3 किताबें बहुत अच्छी लिखी, हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड सेपियंस, फ्यूचर ऑफ द वर्ल्ड होमो ड्यूस एंड 21 आइडियाज फॉर द 21st सेंचुरी। 3 बुक्स, इनमें से एक भी पढ़ लीजिए तो आपको काफी ज्यादा नॉलेज पड़ेगी। एक किताब और मैं यहाँ पे रखी हुई है मैंने, ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी। ये किताब मेरी लाइफ की बहुत बेस्ट किताब, फेवरेट बुक, परमहंसा योगानंदा ने लिखी और ये कोई धार्मिक नहीं है, ये आध्यात्मिक है, विच मीन्स इट इज नॉट अ रिलीजियस बुक, इट इज अ स्पिरिचुअल बुक। स्पिरिचुअल दैट मीन्स हाउ डू वी इम्प्रूव आवर लाइव्स, हाउ डू वी इम्प्रूव आवर वे ऑफ डूइंग थिंग्स, वेरी वेरी एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। एंड लास्टली आई विल शो यू माय बुक ऑल्सो, फाइंडिंग सक्सेस विद इन, मैंने बताया आपको, मैम ने भी बताया, 52 लाइफ स्किल्स फॉर यंग पीपल। So I have written 52 topics क्या हैं ऐसे जो आपको ध्यान में रखने लाइफ में, कोई बहुत मुश्किल नहीं है, सारे आप जानते हैं, लेकिन आप कैसे उनको इम्प्रूव कर सकते हैं। दिस बुक इज अवेलेबल ऑन Amazon, ऑल द बुक्स आर अवेलेबल ऑन Amazon, यू कैन गेट देम फ्रॉम एनी वेयर यू लाइक। नाउ जस्ट टू रैप अप, आई गिव यू 8 C's, 8 C's आई गिव यू, 8 C's ऑफ कॉन्फिडेंस सक्सेस। मैं जब पिंजौर आया था मुझे याद है मैंने शायद 6 C's तब आपको बताए थे, अभी मैं 8 बताऊंगा। तो सी फॉर करेज नंबर 1, लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए, कंपटीशन में सक्सेसफुल होने के लिए हिम्मत, करेज। नंबर 2 कैरेक्टर, सी फॉर कैरेक्टर। कैरेक्टर मींस दैट नोबडी इज वॉचिंग, उस वक्त आप क्या कर रहे हैं, सही बात कर रहे हैं या गलत बात कर रहे हैं, कैरेक्टर वो इंप्रूव करते रहिए, गिल्टी मत फील करिए, कुछ गलती होगी तो कोई बात नहीं, इंसान से होती है, आगे बढ़िए। नंबर 3 क्रिएटिविटी, क्रिएटिव बनना है हमें, डल रूटीन लाइफ नहीं लीड करनी कि हाँ जी वो CA बन गए, नंबर क्रंचिंग कर रहे हैं, कंप्यूटर के आगे बैठे हैं, साथ में म्यूजिक भी होना चाहिए, साथ में कोई आर्ट भी आपकी लाइफ में चाहिए, फोटोग्राफी, राइटिंग, रीडिंग बुक्स, पब्लिक स्पीकिंग, ट्रैकिंग, लाइफ में क्रिएटिव बनी और अपने काम में भी क्रिएटिव बनी। नंबर 4 इज कामनेस, कामनेस इज अ क्वालिटी। जो शांत व्यक्ति होते हैं उनकी रिस्पेक्ट ज्यादा होती है, जो एरोगेंट होते हैं, अथॉरिटेटिव होते हैं, कुर्सी से ज्यादा जुड़े होते हैं, उनका रिस्पेक्ट नहीं होता, उनका डर होता है, उसका कोई फायदा नहीं, वो तो डर खत्म हो जाता है जब कुर्सी चली जाती है। मुझे रिजाइन करे हुए 3 साल हो गए और मैं DC पंचकुला था 5 साल पहले आज से, लेकिन मेरा लकीली रिस्पेक्ट है। क्यों है कि मैं कुर्सी से नहीं जुड़ा हुआ, अपनी पावर, अपनी पर्सनैलिटी, अपना वजूद, अपनी रिस्पेक्ट बहुत जरूरी। नंबर 5 चीयरफुलनेस, चीयरफुलनेस। कोई कंप्लेंट कर करके जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकता, ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, फलाने की कंप्लेंट कर दो, जेई की कंप्लेंट कर दो, उसकी कर दो, उसकी कर दो, ठीक है कोई गलत कर रहा है तो करनी चाहिए कभी कभी, लेकिन इसको हैबिट नहीं बनाना कि रोंदू टाइप नहीं बनना है,
बच्चे होते हैं ना स्कूल में कि वो बड़ा रोंदू टाइप है, वो नहीं बनना है हमें, दुखी आत्मा नहीं बनना, खुश रहो, चीयरफुल रहो, मुश्किलें तो आती जाती है। नंबर नेक्स्ट इज कंपैशन। कंपैशन का मतलब है दूसरों के बारे में सोचना, अपने बारे में तो सब सोचते हैं, सेल्फ सेंटर्ड नहीं बनना है हमें, ईगोइस्टिक नहीं बनना है, सोसाइटी के बारे में, अन्य लोगों के बारे में, पुअर लोगों के बारे में सोचो। नेक्स्ट इज कंटेंटमेंट, सी फॉर कंटेंटमेंट। कंटेंटमेंट का मतलब है कि मैं थैंकफुल हूं भगवान का कि मेरी लाइफ में ये अच्छी चीजें हैं, घर है, फैमिली है, कॉलेज है, जो भी है, मैं एटलीस्ट बी ग्रेटफुल फॉर व्हाट यू हैव, डोंट बी अनग्रेटफुल। आपका एडमिशन एक कॉलेज में होना चाहिए था, नहीं हुआ, दूसरे में हो गया, बी ग्रेटफुल फॉर व्हाट यू हैव, डू योर बेस्ट बट व्हाटएवर यू हैव बी ग्रेटफुल। और कंटेंटमेंट का मतलब ये नहीं है कि हम आगे नहीं बढ़ेंगे, आगे तो बढ़ना है, लेकिन फ्रस्ट्रेशन का कोई फायदा नहीं। और लास्ट एक स्किल है जो मैंने अभी भी बोला, सी फॉर कम्युनिकेशन स्किल्स। कम्युनिकेशन स्किल्स आर वाइटल। आप चाहे मैथ्स के विजर्ड हैं, चाहे फिजिक्स के विजर्ड हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, जब तक आपको बात करनी नहीं आती, आपको प्रेजेंटेशन देनी है, आपको बात करनी है, आपको एक्सप्लेन करना है, आपको कुछ भी करना है। अभी मैं आया तो एक, मेरे ख्याल इनका नाम है वीरेंद्र जी अभी लेक्चर दे रहे थे, अच्छा बोल रहे थे, तो इसका मतलब वो टीचर है, उनको आता है सब्जेक्ट, लेकिन बोलना भी है। कम्युनिकेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दीज आर द 8 सीज, यू ट्राई टू होल्ड देम इन योर लाइफ क्लोज टू योर हार्ट एंड ट्राई टू फॉलो देम, improve yourself in all of them, and I will be, you can be in touch with me on Instagram, I am on Instagram, LinkedIn, mujhe pata hai bachche aajkal gurugram wale bhi Instagram mein hi rehte hain, to Instagram jo hai wo ek jagah hai jisme rehte hain, to us pe aap bahut zyada focus karte hain, usko thoda sa kam kar dijiye, lekin achhi cheeze follow kariye, LinkedIn pe bhi aaiye, aur you can follow me, you can read my book, you can be in touch. And I'm thankful to Unison Academy for inviting me. और मुझे लगता है कि काफी अच्छा ये काम कर रहे हैं, क्योंकि यंग लोगों को कनेक्ट कर रहे हैं, प्रेरणा दे रहे हैं, पॉजिटिव थिंकिंग दे रहे हैं। मुझे याद है जब फंक्शन हुआ था आपका पिंजौर में, तो आई थिंक थाउजेंड्स ऑफ पीपल वर इन दैट हॉल एंड इट वॉज अ वंडरफुल गैदरिंग। सो माई बेस्ट विशेज टू ऑल द यंग पीपल, मायूस नहीं होना, कॉन्फिडेंट रहना, 8 सीज फॉलो करो, लाइफ का गोल है हैप्पीनेस, ये याद रखो। थैंक यू। Thank you very much, sir. With all due respect, we thank you for your esteemed presence at our webinar, Success Mantras by Competition Gurus. Sir, it was a pleasure, and we are always grateful that you have taken your valuable time and given so much to the students. Bahut acche messages sir ne diye. Like, for example, sir ne sabse first baat jo start kari, that the true definition of success is not only money, name and fame, it is to a great extent happiness, and that has to come from within. Next, sir has told and highlighted that this year, 2020, I guess this is a very good time for all of you to introspect yourselves. Introspect karne ke baad, you need to analyze or reanalyze, karo, work on your weaknesses. Sir highlighted so many negative vibes sometimes which come amongst ourselves, self-centered, egoistic attitude or selfish approach, but we have to overcome that. So we need to introspect in this year. There's plenty of time left. And I guess sir ne bahut achhi baatein jo touch kari, I am sure all these points, like make yourself creative, be full of courage, so all these points are going to help all the students as well as the teachers also, as well as the parents also. So we are very thankful to you, and it is an honor to have you here. Thank you. We will definitely look forward to hearing from you again as well, sir. Thank you so much. Thank you, Jatin. All the best to all of you. Thank you, sir. Now we will start with our talk show. So over to you, Jatin sir. Right. Thank you, Nidhi ma'am. I guess we had started this question: what was the value and worth of a top all India rank? And Virendra sir has very well highlighted that once you reach the topmost level in your careers, then success, name, fame, money, everything which follows, happiness also. So Kuldeep, I would just try to ask from you, because you have been studying at one of the most prestigious institutes of India,
पैक पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज, यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जिनका ड्रीम कॉलेज पैक है. सो कुलदीप, व्हाट वाज योर एक्सपीरियंस ऑफ स्टडिंग एट पैक एंड व्हाट वाज योर फीलिंग व्हेन यू गॉट टू नो दैट यू हैव बीन सिलेक्टेड एट पैक? सो प्लीज एलाबोरेट कुलदीप. या सो थैंक्स सर फर्स्ट ऑफ ऑल. सो लाइक आई थिंक वीरेंद्र सर मेंशनड एवरी पॉइंट एंड आई एम जस्ट गोइंग टू एड सम वैल्यू ऑन इट. सो आई विल टोटली टॉकिंग अबाउट द पैक ओनली बिकॉज I am currently pursuing BTech from there. So when you go to college like Peck, the best thing that you get is the exposure, as Vinder sir mentioned, right? But at the same time, the senior-junior connect that we have, that is extremely good because you get the guidance throughout your journey in Peck. Then it is not only the education part, but we have an overall growth. Like there is an event we call Peck Fest. So this is one of the finest fest in the North India's side. And this event is not which like college gives you the money and you do it. It's like you raise money, you do all the marketing, you do all the publicity. So as Atre sir mentioned that you should have good communication skills. So having such exposure in college definitely going to boost your confidence as well as the communication skills. And the other thing is that obviously the campus placements. So a good college having a good tag provides good opportunities to, you know, having a lot of companies in our college. And even in this COVID, like I was assuming the placement scenario earlier, but honestly, I will say that it's not that much hit as I was assuming. So still in this scenario, a good company, definitely a good company will definitely approach a good college. So this is one of the factor which affects some should affect someone to, you know, hire to aim for good college and should go for good college. And the last but not the least, in our college we have been given like full opportunity to pursue any career. It's not, for example, I am in electronics and communications, so I am not restricted to that only. I have the opportunity to pursue my career in coding as well as in data analytics or data science. So this is one of the best thing which I personally believe any college can provide, the freedom to choose your career. So these are some perks which you get when you get into a good college. And the other aspects I think Virendra sir have already covered. Right. So very rightly said by Virendra sir as well as Kuldeep that once you reach the best colleges, you get a good exposure. Then you get a chance to get selected in one of the best MNCs. Like I'll give example of Kuldeep only. Kuldeep recently got selected in ZS Associates at a very handsome package. And I must share with you all that the packages, once you reach IITs or AIMS, they are in crores as well. So students, aim high, dream high, and sky is the limit for you. So next, moving on, the next very important question, and this is going to be answered by Vishal sir. Sir, aap bachon ke liye bahut achhe motivational guru bhi ho. Aur aap hamesha bachon ko guide karte ho ki beta positive rehna chahiye life mein, always. सो सर, ये जर्नी थोड़ी डिफिकल्ट है, बहुत सारी मुश्किलें आती हैं, बहुत सारी चुनौतियां आती हैं, तो उनको मीट करने के लिए हाउ टू रिमेन योरसेल्फ मोटिवेटेड एंड पॉजिटिव थ्रू आउट दीज इयर्स ऑफ प्रिपरेशन? विशाल सर प्लीज. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू जतिन सर, थैंक्स अ लॉट. एंड दिस इज अ वेरी गुड एंड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आई एम हाईली ऑब्लाइज्ड टू गिव द आंसर टू दिस क्वेश्चन. So, first of all, मैं थोड़ा सा thoughts के बारे में, because I have to tell you about the thoughts, तो मैं start करूँगा एक quotation से जो स्वामी विवेकानंद जी ने दी है हमें, that is, we are what our thoughts had made us. तो हमारी पहचान, हमारी personality, हमारा कैरेक्टर, हमारे विचार हैं, हमारी थॉट्स हैं. और जिस प्रकार से लाइक द वे द पावर जनरेटर जनरेट्स द इलेक्ट्रिसिटी एंड गिव्स कंफर्ट टू द लाइफ ऑफ ह्यूमैनिटी, सो इन द सेम वे आर माइंड मशीन दैट जनरेट्स द थॉट्स. सो इट्स वी हु हैव टू keep our mind in control. और वो जो माइंड को कंट्रोल आपने करना है, दैट आप अपने प्रैक्टिस से और अपने गुड आपने
जो चीजें आपने सोचनी है, सो दैट इज वेरी इम्पोर्टेंट एंड दैट विल मेक योर करेक्टर. सो इट इज इम्पोर्टेंट टू नो द फिलोसफी ऑफ द कर्माज ऑल्सो विच इज गिवन बाय श्री कृष्ण इन भगवद गीता. That is, our karma decides our destiny. So our karma should be positive. And since the karma is going to decide our destiny, and it's we who have to do the karma. So that's why I will like to say ki basically we are the creator of our own destiny. Okay. तो जितना अच्छा हम सोचेंगे, जितना अच्छा हम अपना काम करेंगे, सो उतना ही हमारी जो फ्यूचर है, जिसके लिए हम ज्यादा चिंता करते हैं, वरिड रहते हैं और नेगेटिव थॉट्स लाते हैं माइंड में कि हम बहुत जल्दी बड़े शॉर्टकट से चीजों को अचीव कर लें, सो विच जनरेट्स नेगेटिव थॉट्स इन आवर माइंड. इससे आपने दूर रहना है. यू शुड थिंक वेरी पॉजिटिव. मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ. सपोज कोई भी किसी एक बंदे ने एक बंदे को मारा और उसका सिर फट गया. वो डॉक्टर के पास गया. अब जिस बंदे ने उसको मारा, उसने उसको जान लेने के लिए मारा. सो दैट इज ए नेगेटिव थॉट बिकॉज ही वॉन्ट टू टेक समथिंग. और जब डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर उसकी लाइफ बचाता है. ही वॉन्ट टू सेव हिज लाइफ. तो डॉक्टर के पॉजिटिव थॉट. सो ही इज डूइंग पॉजिटिव कर्म एंड वन इज डूइंग द नेगेटिव कर्म. ये हम सब जानते हैं, सारे स्टूडेंट्स जानते हैं, सब लोग जानते हैं कि क्या पॉजिटिव है क्या नेगेटिव है. ये हमारे को इंटरनल भगवान ने स्ट्रेंथ दी है. सो ओवरऑल जो हमारे थॉट्स हैं, दैट इज द एनर्जी दैट गिव्स अस द एनर्जी. दिस इज सॉर्ट ऑफ एनर्जी. इफ वी थिंक पॉजिटिवली, वी विल गिव एंड स्प्रेड पॉजिटिव एनर्जी. एंड इफ यू विल थिंक नेगेटिव एनर्जी, व्हाट वी आर गोइंग टू given the, in to this world, it's all just the negativity. Hum dukhi de payenge aur kuch nahi. So it's very important that our thinking, our thoughts must be positive. And the most importantly ki hum ek pandemic situation mein hai and we the students are all sitting in their homes, to unki bahut zyada interaction bhi nahi ho pati hai. To आपने इस सिचुएशन में पॉजिटिव कैसे रहना है. फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैंने आपको पॉजिटिव नेगेटिव थॉट्स में बता दिया. एंड स्टूडेंट्स दे आर मोस्ट कंसर्न्ड विद देयर स्टडीज. तो जब भी स्टूडेंट प्लस वन में आता है, प्लस टू में आता है, या 8, 9, 10 कोई भी स्टूडेंट है, तो उसको पता होता है कि व्हाट ही वांट टू बिकम और शी वांट टू बिकम इन देयर लाइफ. तो आपका एक गोल सेट आपने किया होता है. ओके. और गोल को अचीव करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड अ डिटर्मिनेशन. जैसे अभी त्रिसक ने बताया कि यू शुड हैव अ कैरेक्टर, यू शुड हैव अ डिटर्मिनेशन एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. इफ यू आर नॉट डिटर्मिन्ड तो गोल आपके हाथ में नहीं आएगा. ओके. तो यू शुड हैव डिटर्मिनेशन एंड यू शुड बी वेरी मच कॉन्सेंट्रेटेड. ओके. तो अगर आपने एक बॉल को कैच भी करना है तो उसके लिए भी आपको बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेट चाहिए. और यू शुड बी वेरी मच डिटर्मिन्ड कि वर्ल्ड कप का मैच है और बॉल हाथ से छूटनी नहीं चाहिए, नहीं तो हम मैच हार भी सकते हैं. सो दिस इज द वे बिकॉज हमारे हाथ से कोई सीट निकल भी सकती है. कंपटीशन का वर्ल्ड है तो यू शुड बी वेरी मच डिटर्मिन्ड एंड वेरी मच कंसंट्रेटेड. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली यू शुड डिवेलप द स्किल्स. अब वो स्किल क्या होती है. सपोज मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ. मैथ्स एक क्वेश्चन को हम एक मेथड से, बुक में अगर हम देखेंगे तो उस क्वेश्चन को सिर्फ एक मेथड से किया होगा. बट आपने ये देखना है कि इस क्वेश्चन को आप कितने सेवरल मेथड से कर सकते हैं. ओके. नॉट जस्ट बाय द मेथड विच यू गेट इन बुक और जो आपको टीचर ने बता दिया. देयर अदर मेथड्स आल्सो. तो जब आप ऐसे सोचेंगे दैट वेल्प योर स्किल, लाइक यू प्ले द गेम ऑफ ए चेस. जब आपके पास फ्री टाइम हो तो आप चेस खेलें. जब आपके पास फ्री टाइम हो तो आप कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजाएं. जब आपके पास फ्री टाइम हो तो आप कुछ ऐसा रूबिक क्यूब की गेम खेलें. सो एवरी टाइम यू शुड बी बिजी विद द माइंड गेम्स, जो आपको माइंड को रिलैक्स भी करे और आपको आपको आपके आईक्यू बिल्ड भी करे और आपको बिजी रहे. दैट इज अ स्किल. दैट इट मींस वी हैव टू
डू एक्सरसाइज फॉर द ब्रेन्स, दीज आर द ब्रेन एक्सरसाइज. और स्टूडेंट लाइफ में ब्रेन जितना आप एक्सरसाइज करोगे उतना आप कॉन्सेंट्रेटेड रहोगे, उतना आपका आईक्यू इंक्रीज होगा एंड दैट विल ऑटोमेटिकली गिव यू द बेनिफिट. अब बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, दे जस्ट कि भाई कोई बात नहीं, घर में बैठे हैं, उनका डिटर्मिनेशन है नहीं और वो दे आर जस्ट बिजी ऑन देयर लैपटॉप्स विद इंटरनेट एंड ऑल द सोशल वेबसाइट्स. दैट इज, मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल ही आप उसको बंद कर दो, बट गिव उसके लिए भी आपको थोड़ा टाइम रखना है, मतलब यू शुड गिव 15-20 मिनट्स. ओके, पर ये नहीं कि आप सारा टाइम वहीं पर बिजी रहो. और नेक्स्ट थिंग इज कि फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड बी डिटर्मिनेशन, यू शुड डिवेलप स्किल एंड प्रैक्टिस फॉर द इन द स्टूडेंट लाइफ. प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, अभ्यास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. दैट इज ए वेरी, जितना आप ज्यादा अभ्यास करोगे उतनी आपकी स्किल पॉलिश होगी. लाइक मैथ्स इज अ सब्जेक्ट ऑफ प्रैक्टिस, इवन द फिजिक्स, इवन द केमिस्ट्री, मोर यू प्रैक्टिस मोर यू विल बी स्किलफुल. ओके, एंड मोर यू विल बी क्विक. सो द प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. अब आपने कहीं जाना नहीं है, स्कूल्स में आप जा नहीं रहे हो, घर पे बैठे हो, एंड यू हैव अ लॉट ऑफ टाइम. सो यू शुड गिव टाइम ऑन द प्रैक्टिस. सो एंड वन ऑफ द मोस्ट थिंग, लाइक अत्रे सर सेड, हम्बलनेस एंड पेशेंस, दैट इज द टू वेरी इंपॉर्टेंट कीज टू बी हैप्पी एंड सक्सेसफुल इन लाइफ. तो वन, द स्टूडेंट शुड लर्न हाउ टू बी पेशेंस, हाउ टू बी हम्बल, हाउ टू बी डाउन टू अर्थ. सो दीज आर द थिंग्स विच बिल्ड अप योर करेक्टर. सो स्टूडेंट्स, लास्टली आई वुड लाइक टू से, कीप, फर्स्ट ऑफ ऑल कीप योर सेल्फ सेफ, साउंड, हेल्दी एंड डिवेलप द स्किल्स विच विल मेक यू अ वेरी गुड एंड सक्सेसफुल ह्यूमन बींग इन द नियर फ्यूचर. थैंक्स अ लॉट. थैंक्स. थैंक यू सर. विशाल सर ने बहुत अच्छे इनपुट्स दिए हैं हाउ टू रिमेन पॉजिटिव, बट आई वुड लाइक टू आस्क दिस फ्रॉम इशिता. इशिता बच्चे, आप अपने थ्रू आउट दीज 3-4 ईयर्स ऑफ जर्नी, बहुत टाइम ऐसा होता है कि हम जैसे नॉर्मली इंस्टीट्यूट में ग्रैंड टेस्ट होते हैं, पीरियोडिक टेस्ट होते हैं, पेरेंट्स कई बार प्रेशर डालते हैं, समटाइम्स द प्रेशर कम फ्रॉम अस ऑल्सो. टीचर्स भी कई बार कहते हैं बेटा वी हैड सम एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम यू, ये आप मीट नहीं कर पाए, नोइंगली और अनोइंगली, बट आपके ऊपर थोड़ा सा स्ट्रेस रहता है. इशिता, व्हाट डिड यू डू टू कम आउट ऑफ दैट नेगेटिव सिचुएशन? नेगेटिव थॉट्स बट ऑब्वियस है, वो आएंगे, आपकी एक्सपेक्टेशंस भी हर्ट होती हैं, तो उस समय बच्चों को क्या करना चाहिए? इशिता, यू हैव डन दैट, यू हैव स्कोर्ड अ वेरी गुड परसेंटाइल, कांग्रेचुलेशंस टू यू, 96%. तो इशिता, आपसे सुनना चाहते हैं कि आपने क्या किया था व्हेन यू वर अंडर सम नेगेटिव थॉट्स, व्हाट डिड यू डू? इशिता, थैंक यू सर. फर्स्ट ऑफ ऑल गुड मॉर्निंग एवरीवन. जैसे कि विशाल सर ने बोला कि हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, आई टोटली एग्री विथ ऑल द पॉइंट्स. एंड कंटिन्यूएशन में मैं कुछ अपने एक्सपीरियंस से बताना चाहूंगी. जैसे हमें कई बार स्ट्रेस हो जाता था, किस बात से? बहुत से रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि हमारे मार्क्स कम आए, या फिर पीयर प्रेशर होता था कि बाकी सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं हमसे नहीं हो रहे हैं, या फिर आज का डेली टारगेट पूरा नहीं हो पाया, पेरेंट्स प्रेशर डाल रहे हैं. हम इन सब चीजों की वजह से स्टूडेंट जो होता है स्ट्रेस फील करता है, इट्स नॉर्मल. लेकिन कभी कभी ये स्ट्रेस की वजह से हम अब बैलेंस नहीं बना पाते हैं, तो उससे उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? जो मैं पर्सनली फील करती हूँ, मैंने जो चीजें इम्प्लीमेंट करी थी अपनी लाइफ में, समझो आप कितनी देर से पढ़ रहे हो, अब आप स्ट्रेस फील कर रहे हो, तो आप क्या करो, यू गो फॉर अ वॉक, जाओ बाहर वॉक करो नेचर के साथ, फ्रेश हवा में, अकेले जाओ सेल्फ, क्योंकि आप जब अकेले जाते हो ना तो आप अपने आप से बात करते हो, तो उससे क्या होती है, आप सेल्फ एनालिसिस करते हो. सेल्फ एनालिसिस से भी एक स्टूडेंट को खुद को मोटिवेशन मिलती है, जैसे कि मैं क्या सोचती थी, लेकिन पॉजिटिव सोचना है तभी मोटिवेशन मिलेगी, ठीक है. और दूसरा पॉइंट क्या है, आपके पेरेंट्स आपकी बैकबोन है, तो आप अपने पेरेंट्स से बात करो, स्ट्रेस हो रहा है यार उनसे बात करो, उनको बताओ, वो पक्का हेल्प करेंगे, आपको डिमोटिवेट थोड़ी ना करेंगे, वो तो आपकी हेल्प ही करेंगे. अगर पेरेंट्स से नहीं बात कर पा रहे हो तो यू हैव अ फ्रेंड सर्कल, सबके पास होता है फ्रेंड सर्कल, उनसे फालतू की बातें करने की जगह आप उनसे ऐसी इंफॉर्मेटिव बातें करो, वो भी आपका स्ट्रेस कम करने में हेल्प कर सकते हैं. तीसरी चीज जो मैं फॉलो करती थी, आप भी कर सकते हो, जैसे कि इस टाइम पे हम
ट्यूशंस कोचिंग तो जा नहीं पाते थे, टीचर से भी ज्यादा इंटरेक्शन हो नहीं पाती थी, तो यू हैव यूट्यूब, यूट्यूब पे कई चैनल्स होते हैं, संदीप माहेश्वरी होता है, सोनू शर्मा का चैनल है सर का, आप ये चैनल्स को देखो, इसमें बहुत ही ऑथेंटिक कंटेंट मिलेगा आपको, मोटिवेशनल वीडियोस मिलेगी, इससे भी आपकी मोटिवेशन अप होगी। या फिर कभी कभी क्या होता है, बच्चे फिजिकली फिट नहीं होते हैं, उसकी वजह से भी स्ट्रेस फील करते हैं, तो कीप योर सेल्फ हाइड्रेटेड, छोटी छोटी ब्रेक्स लो, आधे घंटे के बाद 2 मिनट की ब्रेक लो, उस ब्रेक में वॉक कर लो, बट फोन मत चलाओ, फोन 2 मिनट की ब्रेक में फोन कब आधा घंटे की ब्रेक बना देता है, तो फिर वो आपका टाइम वेस्ट होगा। ठीक है, यू कैन कीप योर सेल्फ हाइड्रेटेड, मेडिटेशन करो। हाँ, एक और तरीका होता है जो आप कर सकते हो, रिवॉर्ड टाइम, सेट अ रिवॉर्ड टाइम। रिवॉर्ड टाइम का क्या मतलब है, जैसे आपका ग्रैंड टेस्ट है, आपने ठान लिया कि हफ्ते के बाद ग्रैंड टेस्ट है, अब मेरे को अच्छे से ग्रैंड टेस्ट देना है, आपका ग्रैंड टेस्ट हो गया, अच्छा हो गया, सेलिब्रेट इट, सेलिब्रेट करने जाओ उसे। हम क्या करते थे, हम सारे फ्रेंड्स इकट्ठे हो गए, हमारा ग्रैंड टेस्ट अच्छा हो गया, हम चले जाते थे, हम डोमिनोज चले गए या फिर कहीं और चले गए, सेलिब्रेट करते थे छोटे छोटे। इससे भी क्या होता, मोटिवेशन अप होती थी कि अगली बार हम और अच्छा करेंगे, फिर हम फिर सेलिब्रेट करेंगे। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी होती है, ठीक है ना। तो बी पॉजिटिव, स्ट्रेस तो आएगा ही नहीं, चलते जाओ अपना मोमेंटम लूज मत करो, यू विल फील पॉजिटिव फ्रॉम इनसाइड आल्सो। वेरी नाइस इशिदा, इशिदा ने बहुत अच्छे से आपको एग्जांपल सेट करके बताया कि आपको कैसे अपना टाइम भी मैनेज करना है, आपको ब्रेक्स लेनी है, एंड सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो इशिता ने बोली है कि रिवॉर्ड टाइम होना चाहिए हर बच्चे के लिए, रिवॉर्ड्स किसी के लिए, जब आप अपनी हॉबीज को परसीव करते हो। अभी अत्रे सर ने भी जब अपना लाइक स्टार्ट किया तो अत्रे सर ने बोला कि अपने आप को क्रिएटिव और हॉबीज में एंगेज रखो। कई बार हम जिस हॉबीज में हम अपने आप को एंगेज रखते हैं, किसी के लिए स्पोर्ट्स हॉबी है लाइक वॉचिंग स्पोर्ट्स, प्लेइंग स्पोर्ट्स, किसी के लिए बुक रीडिंग हॉबी है, राइट। सो एंगेज योर सेल्फ इन दैट रिवॉर्ड टाइम फॉर योर हॉबीज एज वेल। सो थैंक यू इशिता, वेरी नाइस आंसर। नेक्स्ट आई वुड लाइक टू आस्क कालरा सर। कालरा सर, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है बच्चों ने जो पूछा है कि सर हम बहुत बार अपने गोल सेट करते हैं, अपने डेली हम टाइम टेबल्स बनाते हैं, बट हमारे टाइम टेबल्स फॉलो नहीं हो पाते। वेरी कॉमन क्वेश्चन आस्क बाय द स्टूडेंट्स इज कि स्टूडेंट्स की लाइफ में टाइम मैनेजमेंट की क्या इंपॉर्टेंस है, एंड वॉट स्टेप शुड बी टेकन टू मैनेज द टाइम इफेक्टिवली। सर थैंक यू जतिन सर फॉर आस्किंग मी दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन। See, first of all, good morning to everyone. See, time management or following a routine is very, very important in one's life, and mostly it is very important in a student's life. See, basically time management hai kya? According to me, it's basically utilizing or investing time for your studies, for your playing, hobbies, or extracurricular activities. Because as you all know, all students, these are your formative years, which will shape your career. So you have to manage your time and you have to give the more priority to your studies. Jitni aap jyada priority doge, jaise Atre sir ne bhi kaha, for success and happiness, you should have some ingredients in your life, like courage, compassion, humbleness, everything you should in your curriculum. So I will give you some tips for managing time, how to manage your time. These are very, very important tips I have applied in my life also. Clear? Because देखो routine की जरूरत सिर्फ students को नहीं है, हर एक कोई एक routine, there should be a routine for happiness and for success. First of all, जितने भी students हैं उन सबको मैं कहूँगा कि track your time. Track your time का क्या मतलब है कि जो भी आप activities पूरे daily उसमें आप करते हो, just jot it down, लिखो क्या activities कर रहे हो और उन पे कितना कितना time लग रहा है। So, उसके हिसाब से आप प्रायोरिटाइज करो और गिव मोस्ट ऑफ योर टाइम टू योर स्टडीज। बिकॉज देखो इस टाइम जैसे आप सबको बताया कि पेंडेमिक चल रहा है, दिस कैन बी अ गोल्डन पीरियड। अत्रे सर ने भी कहा इट कैन बी अ गोल्डन पीरियड फॉर यू दैट यू कैन स्टडी एज मेनी एज बुक, यू कैन इनहांस योर कम्युनिकेशन स्किल, बहुत कुछ कर सकते हो। तो ट्रैक योर टाइम, हमेशा अपना रखो कि आप कौन सी चीज को कितना प्रायोरिटाइज कर रहे हो, और खेलना भी जरूरी है, आपकी एक्स्ट्रा जो एक्टिविटीज है उनको भी परस्यू करो, डोंट निग्लेक्ट दैट। क्लियर? सेकंड मैं कहूंगा सेट गोल्स। बच्चे गोल्स को सेट करते हैं, जैसे 2 या 3 साल बाद का गोल है, दैट शुड बी इन माइंड दैट आई वांट टू क्लियर नीट, आई वांट टू डू जेई मेंस, आई वांट टू बी एन इंजीनियर, आई वांट टू बी अ गुड डॉक्टर। बट मैं आपको कहूंगा रादर देन दैट
यू शुड हैव डेली एंड वीकली गोल्स, बिकॉज जब डेली और वीकली गोल्स बनाते हो एक आपका पाथ बन जाता है. बिकॉज देखिए बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो दे ओनली टॉक अबाउट देयर गोल्स, यार क्या करना है, IIT करनी है, मैंने JEE मेंस करना है, मैंने ये करना है, फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में वो सोचते हैं, दे डोंट थिंक अबाउट द प्रोसेस. Because see, process is very, very important. How you will reach there, how you will attain the goal, that's the most important part. So I firmly believe that a process in itself is the way to achieve the goal. Next, the most important thing, बाकी उन्हें भी कहा, limit yourself from the social media. Social media से अपने आपको limited रखो, and Netflix हो गया, scrolling the phone. So it's only just a wastage of time. जितना भी हो सकता है maximum. आपको अगर फोन की जरूरत पड़ती है, keep your phone with your parents. कभी जरूरत है तो उनसे लो, और you can. Because देखिए technology के बिना भी नहीं रह सकते हैं. It's very important. और आजकल तो वैसे ही online classes हैं, so it's a must. Okay. So इसके बाद मैं एक और कहूँगा, कई बच्चे हैं वो काफी देर देर पढ़ते हैं, जैसे दो दो तीन तीन घंटे. So they should have some smart breaks or small breaks. उससे क्या होगा, उनको re-energize होने में इजी होगा और ब्रेन की एफिशिएंसी और इंक्रीज करेगी. जैसे लाइक फॉर एग्जांपल इन स्मॉल ब्रेक्स यू कैन चिट चैट विद योर पेरेंट्स, यू कैन हैव अ वॉक इन योर गार्डन और लिसन टू योर फेवरेट म्यूजिक इफ यू हैव एनी इन दिस. नेक्स्ट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज द सेल्फ इवैल्यूएशन. इफ यू आर नॉट इवैल्यूएटिंग योरसेल्फ, देखो सेल्फ इवैल्यूएशन कैसे है, ऑलवेज प्रिपेयर अ टाइम टेबल, ऑलवेज प्रिपेयर अ चार्ट कि मैंने आज इस हफ्ते ये करना है, मैंने उसके बाद इस हफ्ते, मतलब एक वीक का प्लान पहले ही बना लो. मैंने मैथ को इतना टाइम देना है, मैंने फिजिक्स को इतना देना है, जिसमें अगर आप वीक हो तो गिव मोर टाइम टू दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट. तो अगर आप देते हो तो इट्स ओनली द पाथ विच विल यू लीड टू द गोल. नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा, डोंट ओवर डू थिंग्स. कई बच्चे क्या करते हैं, इफ दे आर गुड एट फिजिक्स और दे आर गुड एट केमिस्ट्री, दे ऑलवेज डू केमिस्ट्री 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 केमिस्ट्री. See, it will make you bored. It will आपका फिर next बार जब आप वो subject उठाओगे आपका मन नहीं करेगा और बाकी subjects neglect हो गए. So जैसे हम कहते हैं हमें balance diet लेनी चाहिए, वैसे ही balance life भी चाहिए चाहिए. There should be a balance between all the subjects. So prioritize उसको करो जिसमें आप ज़्यादा weak हो, उसको पहले दो. Take out your doubts and always जब भी आप self analysis कर रहे हो या self evaluation कर रहे हो, आप एक paper लो, उस पर एक चेकलिस्ट तैयार करो कि मेरे ये टॉपिक्स हैं, मैंने इस हफ्ते ये कवर अप करने हैं, और उनके बाद उन पर टिक लगाओ, वे कवर हो जाते हैं. दैट विल बी विजिबल टू यू. आप उसको अपने स्टडी टेबल पे या कहीं पर स्टिक करो, इट विल बी विजिबल टू यू. ठीक है, सो दिस वाज माय टेक. लास्टली मैं एक चीज कहूंगा, लाइक कई बच्चे रूटीन बना तो लेते हैं, टाइम टेबल बना लेते हैं, अपने स्टडी टेबल पे लगा भी लेते हैं, बट आफ्टर टू डेज दे डोंट फॉलो. देखो होता क्या है बच्चे, बहुत सबके साथ होता है. जैसे विशाल सर ने भी कहा कि हमारा जो माइंड है इट्स फुल ऑफ थॉट्स, हमारे माइंड में थॉट्स आते हैं. तो जो थॉट्स आते हैं, थॉट्स का एक सेंटर होता है. जैसे हम फिजिक्स में पढ़ते हैं हर एक बॉडी का एक सेंटर ऑफ मास होता है, ठीक है. तो वैसे ही थॉट का भी एक सेंटर होता है, डिजायर, डिजायर टू डू समथिंग. किसी को लगता है यार नहीं वहाँ क्या हो रहा है, यार पेरेंट्स ब्रदर सिस्टर क्या कर रहे होंगे, दोस्त क्या कर रहा होगा. सो जस्ट रिवाइंड बैक व्हाट यू वर डूइंग, यू वर स्टूडेंट, आप स्टडी कर रहे थे, तो आप अपने आप को पुश करो दैट यू हैव टू डू दिस, आपको यही करना है. और एक और बात जो मैंने अर्लियर कही कि अपने छोटे छोटे गोल्स, डेली गोल्स आप बनाओ. अगर डेली गोल्स आपके होते जाएंगे तो आपको एक सेंस ऑफ फुलफिलमेंट लगेगी अंदर से कि या आई एम डूइंग, तो वो आपको एक पुश मिलेगा टूवर्ड्स योर स्टडीज और आपकी स्टडीज के लिए डिजायर और बढ़ती जाएगी. लास्टली एक चीज और मैं कहना चाहूंगा, सी हर एक मॉर्निंग हम उठते हैं, एवरी मॉर्निंग वी वेक अप. हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूंगा हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, आइदर वी कंटिन्यू टू स्लीप विद आवर ड्रीम्स और वेक अप एंड चेज द ड्रीम. सो आई विल सजेस्ट वेक अप एंड चेज द ड्रीम. सो दिस वाज माय टेक. थैंक्स टू एवरीवन एंड बेस्ट ऑफ लक टू ऑल द स्टूडेंट्स. थैंक यू कॉलर सर, वेरी नाइसली सेड. एंड सबसे अच्छी बात जो मुझे प्रतिभात लगी कि हमने IIT करनी है, हमने एम्स में सिलेक्ट होना है, बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट आपने अपने गोल्स को ब्रेक करके, लॉन्ग टर्म गोल्स को ब्रेक करके शॉर्ट टर्म गोल्स में लाना है. आपने ईयरली गोल क्या है, फिर उसका क्वार्टरली गोल क्या है, मंथली गोल क्या है और डेली गोल्स क्या है,
उनको उनके बारे में ज्यादा सोचना, ज्यादा देन थिंकिंग अबाउट कि मेरे से होगा नहीं होगा. नेगेटिविटी बिल्कुल भी मन में नहीं लानी. ब्रेक योर लॉन्ग टर्म गोल इनटू शॉर्ट टर्म गोल्स, सिस्टमैटिकली रियलिस्टिक गोल्स उनको सेट करो, टाइम टेबल्स बनाओ. रियलिस्टिक गोल्स होना बहुत जरूरी है. मिस्टी सर ने तो अपना टेक दे दिया, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपके भी बहुत अच्छे मार्क्स हैं, स्कोर 94% इन द सीबीएसई बोर्ड एग्जाम्स. व्हाट वाज योर टाइम टेबल ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन एंड हाउ डिड यू मैनेज योर टाइम इफेक्टिवली मिस्टी? I totally agree with Kalra sir कि उन्होंने जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स दिए और ये मैंने अपने भी लाइफ में पर्सनली बहुत ज्यादा अप्लाई करे हैं. तो अगर मैं अपनी बात करूँ तो हम जब इंस्टीट्यूट जाते थे तो हमारी क्लासेस अराउंड 2:00 होती थी या 1:30 होती थी. तो हम क्या करते थे, हम 1 घंटा जल्दी चले जाते थे इंस्टीट्यूट ताकि हम वहाँ पे अपने आप को एक प्रिपरेशन दे सके, थोड़ा रिविजन कर सके जो भी हमारी क्लासेस है. और सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने डमी एडमिशन लिया था तो मेरे पास सेल्फ स्टडी के लिए बहुत ज्यादा टाइम मिल जाता था मुझे. और यूनिसन मेरे घर के बहुत पास था तो उसमें वो जो ट्रांसपोर्टेशन में टाइम वेस्ट होता है बच्चों का वो मेरा नहीं होता था. और अगर अब इस लॉकडाउन की बात करें तो ये था कि आप ये नहीं सोच सकते हो यार कि अगर आज से स्टडी करना शुरू कर रहे हो कि आप एक दिन में 15 घंटे निकाल दोगे, नहीं होता. वो तुम पे स्ट्रेस लेके आएगा. तो धीरे धीरे अपने टाइम को बढ़ाना है. जैसे मैंने क्या करा था, मुझे था कि मेरे को एक दिन में 10-12 आवर्स का अपना स्टडी टाइम देना है. तो वो मैं कैसे दूंगी, एक बारी में आप बहुत सारे मतलब क्वेश्चंस मतलब बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगा सकते. 2 आवर्स या 3 आवर्स, जैसे मॉर्निंग में जल्दी उठे, थोड़ी सी एक्सरसाइज करी, रेडी हो गए, ब्रेन बूस्ट हो गए, 3 घंटे पढ़े, ब्रेक लिया, फिर थोड़ा सा जैसे फ्रेशन अप हुए, फिर 3 घंटे. तो ऐसे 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 आप कर सकते हो. मतलब कि अपना जो टाइम है ना, अपनी जो स्टडी है उसे स्लॉट्स में डिवाइड करो. क्योंकि मैंने भी स्लॉट्स में डिवाइड करी थी और मेरा क्या था कि आई लाइक टू स्टडी मैथ्स दूसरे सब्जेक्ट से एट नाइट, क्योंकि मुझे लगता था कि वो ज्यादा ईजी है मेरे लिए. लेकिन वो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि मैं वो रात को पढ़ना प्रेफर करती थी. हर बच्चे को अपना पता होता है यार कि मैं कौन सा सब्जेक्ट कब कर सकता हूँ या मेरा कौन सा टाइम बेस्ट है. सबसे बड़ी बात है जब भी अपना टाइम टेबल बनाओ उसमें रिक्रिएशन के लिए टाइम जरूर रखो, क्योंकि ह्यूमन ब्रेन है, थकता है. तुम ये सोच लो ना 5 घंटे से पहले तो यार मैंने उठना ही नहीं है, चाहे वो टाइम प्रोडक्टिव निकले मेरा या नहीं निकले. टाइम मैनेजमेंट के साथ टाइम एफिशिएंट भी होना चाहिए तुम्हारा. तो 3 घंटे पढ़े, थोड़ा सा घूम लिए. सबसे बड़ी बात, न्यूज से दूर रहो, सोशल मीडिया से दूर रहो, कुछ नहीं रखा, वो तुम्हारा टाइम वेस्ट करेंगे. अगर तुम अपना टाइम मतलब यूटिलाइज भी करते हो ना तो प्रोडक्टिव एक्टिविटीज में करो यार. कि अच्छा तुमने चेस खेल लिया जैसे सर ने कहा था, या तुम्हें ड्राइंग पसंद है, तुमने स्केचिंग कर ली, या फिर थोड़ा सा वॉक कर लिया. पेरेंट्स से बात करो. तुम्हारा टाइम टेबल में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होनी चाहिए जो मैंने भी रखी थी, शायद तुम लोगों को भी हेल्प करे, कि अपना जो तुम्हारा पूरा दिन हो गया ना उसके बाद अपने पेरेंट्स से बात करो कि यार हाँ आज मेरा पूरा दिन था, मैंने ये गोल सेट करे थे, मेरे गोल हो गए, ठीक है. और अपनी स्टडी को लेके ना यार डिले मत करना. जो आज सोचा है ना वो करके ही हटना. अगर तुमने सोचा है कि आज मैंने 2 चैप्टर केमिस्ट्री, 2 चैप्टर फिजिक्स और 2 चैप्टर मैंने मैथ्स के करने हैं, तो तुम करके ही सोचना. क्योंकि जब हम डिले करते हैं ना वो पाइलअप हो जाती है और एंड में स्ट्रेस हम पे ही आ जाता है, ठीक है. और उसके बाद ये है कि ये सब जो है तुम्हारा जो भी जितने भी साल की तुम्हारी 3-4 साल की जर्नी है, ये ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए भी है. अपने आप को तुम्हें सिचुएशंस में से निकालना आना चाहिए, ठीक है. प्रॉपर ईटिंग हैबिट्स होनी चाहिए तुम्हारी. मैंने प्रॉपर ईटिंग हैबिट्स नहीं फॉलो करी तो मुझे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई थी, हेल्थ इश्यूज मुझे बहुत रहते थे. तो पानी ज्यादा से ज्यादा पियो और बल्क में मत खाओ, शॉर्ट शॉर्ट ब्रेक्स लो, ठीक है. अपने आप को रिवॉर्ड करो. अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस हर एक बच्चे को पता है कि मैं किस सेक्टर में ज्यादा अच्छा हूँ, किस सेक्टर में कम अच्छा हूँ, ठीक है. तो फिर इस बारे में तुम्हें पता है कि यार जिस सेक्टर में मैं बहुत अच्छे से एक्सेल कर लूंगा उसको थोड़ा कम टाइम दो, और जहां तुम्हारी वीकनेस है उसको ज्यादा टाइम दो. अपनी वीकनेस से डरो मत, उसे अपना स्ट्रेंथ बनाने की कोशिश करो.
और जैसे कालरा सर ने बहुत सही बात करी थी कि हम पूरे दिन सिर्फ केमिस्ट्री फिजिक्स या मैथ्स नहीं पढ़ सकते, बोर हो जाते हैं, तो थोड़ा शिफ्ट करते रहना कि यार अच्छा आज थोड़ी देर ये पढ़ लिया, फिर थोड़ी देर कुछ और पढ़ लिया। और ये है कि जब भी तुम पढ़ो ये देखो कि तुम्हारा टाइम एफिशिएंट हो। अगर मन नहीं कर रहा ना, कि अगर तुमने सोचा है कि हाँ मैंने ये चैप्टर करना है लेकिन मन ही नहीं कर रहा, अंदर से ही नहीं मान रहा कि नहीं, तो छोड़ दो रादर देन उसके ऊपर सर मारने से अच्छा है। और सब जैसे सबने अभी तक बोला है डेली गोल्स बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, इनको फॉलो करो क्योंकि बूंद बूंद से सागर बनता है। तो जो तुम्हारे डेली क्वार्टरली और जो वीकली गोल्स है इनकी वजह से तुम्हें जो तुम्हारा जो भी टारगेट है तुम्हें वो अचीव करने में बहुत ज्यादा टाइम मिलेगा। अपनी सेल्फ स्टडी को सबसे ज्यादा टाइम दो यार, रिविजन को टाइम दो, डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो, ठीक है, प्रोडक्टिव एक्टिविटीज करो। ये नहीं है कि तुम अगर बोलो कि हमने ब्रेक लेने के लिए यार हम गेम खेल लेते हैं, नहीं वो प्रोडक्टिव नहीं है। खेलनी है बोर्ड गेम्स खेलो, बैडमिंटन खेलो, बाहर जाके पेरेंट्स से बात कर लो, और बातें भी ना थोड़ी ढंग की करना, बकवास बातें नहीं करनी कि जिससे तुम पे प्रेशर बढ़े। तुमने एक ऐसा लेवल मेंटेन करके चलना है कि मेरे पे प्रेशर ना बढ़े, ताकि एक कामनेस के साथ, एक पीसफुलनेस के साथ तुम अपना जो भी तुम्हारा टारगेट है तुम उसे परस्यू कर सको। बाकी यार मैं यही कहूंगी कि हर बच्चा मैनेज करता है, बस सबसे बड़ी बात है डिले मत होने देना यार, पाइल अप मत होने देना चीजों को। अगर एक दिन बुरा जाता है ना तो अगले दिन सोचो यार पिछले दिन का भी काम करना है। मतलब ये बातें कहनी आसान होती है करनी मुश्किल होती है, लेकिन करके देखो तुम्हें बहुत हेल्प मिलेगी एज पर माय एक्सपीरियंस। सो मेरे तरफ से था ऑल द बेस्ट, और पक्का इन चीजों को अपनी लाइफ में अप्लाई करके देखना, बहुत हेल्प मिलेगी यार। हम बोल देते हैं टाइम टेबल बनाओ बनाओ, कोई नहीं बनाता, बहुत कम बच्चे होते हैं बनाते हैं, लेकिन जो बनाते हैं उनका सक्सेस रेट बहुत ऊपर जाता है। तो आज से सोच लो तुम्हारा एक हफ्ते का टाइम टेबल क्या है और तुमने उसे पूरा करना ही करना है। ये सोच लेना अगर पूरा नहीं करा ना तो मेंस तुम दे नहीं सकते, ऐसे सोच लेना। तो तुम करो और ऑब्वियसली तुम सक्सीड करोगे अगर तुम मेहनत करोगे। थैंक यू। वेरी नाइस, आई गेस दृष्टि ने बहुत कैंडिडली इस क्वेश्चन को आंसर किया है, और यू हैव सो मेनी इनपुट्स। आई एम श्योर स्टूडेंट्स कुछ अपना पेन पेपर लेके कुछ ना कुछ पेन डाउन कर रहे हैं। मेरे ख्याल से इतनी लंबी चेकलिस्ट बन रही है, बहुत सारे टेकअवेज हैं, और अगर आप इस सेशन को ध्यान से सुन, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू नोट। क्वेश्चन तान्या की तरफ से है। तान्या का क्वेश्चन है, सर दो वी हैव बिकम हैबिचुअल विद दिस ऑनलाइन स्टडीज बट स्टिल द पेस ऑन विच वी आर मूविंग बिफोर इज मिसिंग, सो हाउ कैन वी अचीव दैट पेस? एनीवन अमंग द पैनल मेंबर्स, वीरेंद्र सर If you can just try to answer it, कि online studies कैसे करनी चाहिए और online में कुछ pace की missing है। So Tanya, stay connected, we will answer your questions. Virendra sir, sir देखिए, इसको मैं start करूँगा थोड़ा सा हमारे ancient history से। अगर हम अपना देखें कि schooling जो start हुई, schooling start होने के पीछे एक reason था कि हम बच्चों में एक discipline लाना चाहते थे। तो डिसिप्लिन इंट्रोड्यूस करने के लिए पहले गुरुकुल में और एंशियंट उसमें जिस तरह से हम कहते थे कि एक गुरु होता था, एक शिष्य होता था, तो उसके एक बहुत मेजर पार्ट होता था डिसिप्लिन। सेकंड थिंग जो मैं यहाँ कहना चाहूँगा वो ये है कि बाय द टाइम जैसे जैसे टाइम बढ़ा, हम इंडियन सिनेरियो अगर देखें तो कॉम्पिटिशन बहुत बड़ा, जॉब्स की बहुत मारामारी है, तो जॉब्स के पीछे बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं, तो मोर और लेस हम स्पेसिफिक हो गए एक जॉब लेने के लिए, तो एकेडमिक स्पेसिफिक हो गए। तो आज अब के टाइम पे स्कूल के दो मीनिंग हो चुके हैं, वन इज द डिसिप्लिन, अदर इज एकेडमिक स्पेसिफिक। सो अब इस पेंडेमिक में क्या हुआ कि जो हमारा स्कूल वाला पार्ट था वो रुक गया। बच्चे पहले स्कूल जाते थे, एक क्लास का डेकोरम होता था, बेंच पे जाके बैठते थे, वो चीज कहीं ना कहीं अब रुक गई। बट जो एकेडमिक वाला पार्ट है वो भी चल रहा है कि बच्चों ने जो कंपटीशन एग्जाम में या किसी एग्जाम के लिए टारगेट कर रहे हैं, और जो हमारी एकेडमिक पार्ट है वो भी चल रहा है थ्रू ऑनलाइन स्टडीज, बट जो डिसिप्लिन वाला पार्ट है ना वो रुक गया कहीं ना कहीं। आई फील कि वो जो डिसिप्लिन वाला पार्ट है वो बच्चे को अब खुद अपने आप लेके आना पड़ेगा। घर में अपने घर में जो पढ़ाई का एक क्लासरूम डेकोरम है वो अपने घर पर मेंटेन करना पड़ेगा।
एक डेडिकेटेड स्टडी स्पेस बनानी पड़ेगी। जैसे हम स्कूल में या इंस्टीट्यूट में जाते थे, हमारे पास क्या होता है, एक प्रॉपर क्लासरूम होती है, वहाँ एक बेंच होता है, बेंच पे हम बैठते हैं और उससे क्या, उससे हमारा बॉडी का पोस्चर ठीक रहता है, हम जब पढ़ते हैं तो सुस्ती नहीं आती, बहुत अच्छे से कंसंट्रेट कर पाते हैं। तो सेम थिंग आई फील कि हमें एक घर पे हमारे एक डेडिकेटेड स्पेस होनी चाहिए जो कि क्वाइट हो, जो मतलब जो हमारे डोमेस्टिक इंटरफेरेंस है, हमारे घर पे क्या चल रहा है उससे थोड़ी दूर होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए हम इधर क्लासेस लगा रहे हैं, पीछे मम्मी पापा की बातें चल रही हैं, हमारा उधर भी ध्यान है, वो चीज़ों से थोड़ा हमें बच के रहना चाहिए, हमारे डोमेस्टिक इंटरफेरेंस से दूर रहना चाहिए एटलीस्ट जब तक हम क्लासेस लगा रहे हैं। सेकेंडली फिर एक और चीज़ है कि जो हमारी स्टडी स्पेस है वो क्वाइट होनी चाहिए, वहाँ पीस होनी चाहिए, ताकि अगर आप बैठ के क्लासेस लगा रहे हैं, आज के टाइम पे आप देख सकते हैं कि पहले स्कूल है 5-6 घंटे का, 4-5 घंटा तो अप्रॉक्सीमेटली हो ही जाता है, उसके बाद 3-4 घंटे के इंस्टीट्यूशंस हैं, तो ऑन द होल आप दिन में 8-9 घंटे एक जगह अगर बैठोगे, आपको कंसंट्रेशन के साथ बैठना है, तो डेडिकेटेड प्लेस, एक अच्छी सी प्लेस, शांत प्लेस होनी बहुत ज़रूरी है। सेकेंडली तानिया ने जैसे अभी कहा कि हम ऑनलाइन स्टडीज में अभी कर रहे हैं वो पेस नहीं बना पा रहे, सो तानिया आई फील कि समवेयर समहाउ दैट डेकोरम इज मिसिंग, जो हमारा स्कूल डेकोरम होता था, जो एक क्लासरूम डेकोरम होता था, दैट इज मिसिंग समवेयर, तो वो हमें इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, अपनी लाइफस्टाइल में लेके आना पड़ेगा, अपने घर में लेके आना पड़ेगा, तभी हम उसको ले उसको जो ऑनलाइन स्टडीज वाली जो हमारी आजकल चल रही है उसको एक ठीक पेस पे चला पाएंगे। दूसरा फिर मैं यहाँ पे कहूँगा कि एक चीज की विच आई फील की जैसे हम क्लास में होते थे, तो क्लास में हम प्रॉपरली आगे टीचर पढ़ा रहा है, सामने बच्चा फिर अपने नोट्स बना रहा है, तो वहाँ की जो स्टडी होती थी ना वो एक अलग तरीके की थी, बट अब इस पेंडेमिक टाइम में अब हमारे पास जो स्टडीज हैं वो कैसी हो गई हैं, वो ऑनलाइन है, तो ऑनलाइन में अब टीचर आपको सामने से देख नहीं रहा है, टीचर की सर्वेलांस नहीं है जो पहले होती थी क्लासरूम में, तो यहाँ पे बच्चे को थोड़ा सा खुद अंदर से ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि वी हैव टू बी ऑनेस्ट विद आवर स्टडीज, हमें प्रॉपरली नोट्स बनाने पड़ेंगे। अगर एक नोट्स हम बनाते हैं उसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, अपने हाथ से लिखी हुई चीज़ की में ना बहुत दम होता है, आप अपने नोट्स बनाएंगे, आप उसको पढ़ेंगे, रिविजन के टाइम पर आपको बहुत हेल्प मिलेगी, रादर देन अगर आप किसी बुक में से पढ़ेंगे शायद फिर तो मुझे नहीं लगता, अगर आप रिवीजन किसी ऐसी बुक में से जाके करेंगे जो आप पहली बार देख रहे हैं तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। सो सेकंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो था दैट इज नोट्स मेकिंग, आपको अपनी नोट्स बहुत अच्छे से बनाने हैं ताकि रिवीजन में आपको हेल्प मिले। सेकंडली एक और चीज़ है बच्चे यहाँ पे कि अब पेंडेमिक टाइम है, हमें नहीं पता फ्यूचर क्या है, कैसा है, अभी तो जस्ट प्रिडिक्शंस हैं कि ऐसा होगा वैसा होगा, तो मान लीजिए अगर आपके एग्जाम्स आते हैं, एग्जाम तक ये चीज इसी तरह कंटिन्यू रहती है, तो आप एक चीज सोच के देखिए, आपके पास टीचर प्रेजेंट नहीं होगा सामने, वो वर्चुअली प्रेजेंट होगा, ऑल्दो वी आर ऑलवेज देयर, बट एक जो क्लासरूम टीचिंग वाली जो चीज थी वो थोड़ी मिसिंग है, तो आपको नोट्स पे बड़ा फोकस करना है ताकि रिविजन के टाइम पे आप इस चीज को इफेक्टिवली लेके आ सके, आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाए। तीसरी चीज विच आई फील इज कि ऑनलाइन क्लासेस में कि थोड़ा सा बच्चों की जो इन्वॉल्वमेंट है वो थोड़ी कम है, रीजन बिंग पहले क्या होता था कि मान लो क्लास में कुछ शरारती बच्चे होते हैं, कुछ नोटी बच्चे होते हैं, कुछ सीरियस स्टूडेंट्स होते हैं, तो एक मिक्स हमारे पास चलता है, तो बीइंग अ टीचर आप सबको देख पा रहे होते हैं, आप सबको देखते हैं कि कौन अच्छे से पढ़ रहा है, कौन शरारते कर रहा है, जो शरारते कर रहा है उसको थोड़ा सा डांट भी देते थे, तो वो एक क्लास में ना एक अच्छा माहौल सा बनता रहता था, बट ऑनलाइन में बिकॉज हम वर्चुअली प्रेजेंट हैं तो हम उस तरीके से चीज़ों को नहीं देख पाएंगे, तो यहाँ पे अगेन मैं कहूँगा कि बच्चों को समझना पड़ेगा कि आपको क्लास में अब खुद इन्वॉल्व होना पड़ेगा, आपको खुद मोटिवेशन लानी पड़ेगी दैट आई हैव टू बी पार्ट ऑफ दिस क्लास, आप क्वेश्चंस पूछिए, आप जितने क्वेश्चंस पूछेंगे, जितने डाउट्स पूछेंगे, जितनी इन्वॉल्वमेंट आप क्लास में शो करेंगे उतनी आई फील कि आपकी इन्वॉल्वमेंट क्लास में बढ़ेगी, आप उतना ज़्यादा इंजॉय करना स्टार्ट करेंगे, और फिर अगेन तानिया जैसे कह रही है तो आप खुद वो पेस अपने आप पकड़ जाएंगे। मेरी कुछ स्टूडेंट से बात हुई तो कुछ लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, जैसे कि सर पहले शुरू में हमारे लिए सबके लिए नई थी ऑनलाइन की ये सिचुएशन, बट जैसे जैसे हम इससे यूज टू होते गए अब बहुत अच्छा कर रहे हैं लोग इसमें, ऑनलाइन से भी बच्चे काफ़ी अच्छे से पढ़ रहे हैं, तो
ऑन द होल टू सम अप आई वुड से कि यहाँ पे बच्चे का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है. बच्चे को खुद समझना पड़ेगा कि उसको यहाँ पे खुद इन्वॉल्व होना पड़ेगा, खुद नोट्स बनाने पड़ेंगे, एक अपनी स्टडीज के लिए खुद जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी. तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. अगर बच्चा अपने आप इस चीज की इंपॉर्टेंस समझ ले तो आई फील कि ऑनलाइन एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. आपको बहुत टाइम भी बच रहा है, आप घर बैठ के कर रहे हैं, कितना कितना टाइम वेस्ट होने से बच रहा है जो ट्रेवलिंग टाइम होता था. तो हम इसमें बहुत अच्छे से इसको यूटिलाइज कर सकते हैं. सो एज अ कंक्लूजन आई वुड से बच्चे का रोल यहाँ पे इंपॉर्टेंट है. बच्चे को समझना पड़ेगा कि कैसे इससे डील करना है, अपने आप को कैसे इन्वॉल्व करना है इस चीज में. Very rightly said, Virendra sir. And I guess Tanya and other students also watching this. Dekho, we don't have any other alternative apart from online classes. So, and all of you know, this is a very unpredictable scenario. And ye scenario agle 3 months, 4 months, kab tak chalega, nobody knows. So, understand one thing, ki ab car aap chala rahe ho and you are in the driver's seat. To ye aapke upar hai ki aapne classes ko kitna effectively manage karna. Jaise Virendra sir ne kaha, कि अपने हैंड रिटन नोट्स बनाओ, क्लास में मैक्सिमम चीजों को अब्सॉर्प्शन करो. जब तक आप क्लासरूम में ग्रेविटी नहीं मेंटेन करोगे ना, तब तक बच्चे वो काम नहीं होगा. मैं हमेशा बोलता हूँ बच्चों को कि ट्रीट योर क्लासरूम एज अ विद्या मंदिर. ये सब गुरुज हैं, ये सब टीचर्स हैं, दे आर देयर टू हेल्प यू और देयर ऑलवेज देयर टू मोटिवेट यू. जहां पे आप कहीं रुक रहे हो, यू आर गेटिंग स्टक, आपके कुछ डाउट्स आ रहे हैं, देयर ऑलवेज कंसल्ट योर टीचर्स. So very important things highlighted by Virendra sir. Thank you so much, sir. So let's move on. Ishita, आप कुछ कहना चाहते थे? I guess time management के बाद, दृष्टि के बाद आपने कुछ add करना बेटा? Something we missed, Ishita? Yes, sir. Yes, जैसे कि student की life में time की बहुत ज़्यादा value है इस time पे. तो करना क्या है, अपनी सभी चीजें जो अमित कालरा सर ने, दृष्टि ने बताई, उनको फोकस में रखो. और एक और चीज जो मैं ऐड करना चाहूंगी कि अपनी स्लीप को मेंटेन करो. कैसे आप जैसे मेरे हिसाब से तो एक स्टूडेंट को 7 to 8 hours की स्लीप लेनी ही चाहिए. अगर आप इससे कम स्लीप लेते हो ये सोच के कि मेरे पास तो बहुत सारा टाइम बच जाएगा, दिन का मैं बहुत काम कर लूंगा, तो ये गलत है. क्योंकि आपकी एफिशिएंसी और कम हो जाएगी और आप लेजी हो जाओगे. लेकिन अगर आप इससे ज्यादा स्लीप ले लेते हो, समझो 12 घंटे के आप सोते ही रहे, तो फिर इससे आपका दिन का बहुत ज्यादा पार्ट भी निकल जाएगा, ऊपर से आप और लेजी हो जाओगे, आउटपुट भी नहीं निकलेगा. ठीक है ना, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है. दूसरी चीज मैं बताना चाहूंगी कि अगर आप टाइम टेबल बना रहे हो ना, बैकलॉग रह जाता है बच्चों का, तो आप क्या करो, 7 days है वीक के, 6 days रख लो. उनपे कोई चीज अलॉट कर दो कि हमने ये पढ़ना है. लास्ट दिन को ना वेकेंट रखो, ताकि जो पिछले 6 दिनों में काम नहीं हुआ ना, वो लास्ट दिन में कर लो. तो ये सब चीजें आप इम्प्लाई कर सकते हो. वेरी नाइस ही सेड. सो इस तरह का बहुत वैल्यूएबल पॉइंट है कि जब आप टाइम टेबल्स बना रहे हो, आपने अपनी स्लीप टाइम को इग्नोर नहीं करना. जैसे कि हम कहते हैं कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड, सो एक्सेस ऑफ स्टडीज भी ओवरडू करने से कुछ नहीं होगा. एक्सेस ऑफ स्लीप इज ऑल्सो बैड. एंड बहुत इंपॉर्टेंट एक बात ऐड कर देता हूँ कि कुछ स्टूडेंट्स पावर नैप की हैबिट डालते हैं. So that is very important. That is very helpful also. Foreign companies may, MNCs may, it's a policy that after your lunch, they give you 10 to 15 minutes or maybe 20 minutes to have a power nap so that you can come back and re-energize yourself. So that's a very important thing. Sleep ke liye, nap ke liye, ek time nikalna bahut important hai apne aap ke liye. Right. So moving on, I guess we have one more random question which is coming up. कुलदीप, I would like to ask this question to you. कुलदीप, कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि JEE mains हम अच्छे से अटेम्प्ट करते हैं, लेकिन जो JEE advanced है, considering that is a little difficult, तो हम JEE advanced को क्रैक नहीं करते और कई बार वो हम मैदान छोड़ के भाग जाते हैं कि ये हमसे नहीं होगा. कुलदीप, JEE advanced को फोकस कैसे करना चाहिए और ये फियर माइंड से कैसे निकालना चाहिए? कुलदीप, यस सर. सो द फर्स्ट थिंग इज कि आपको पहले तो प्रोसेस को अंडरस्टैंड करना है. कैसे? फॉर एग्जाम्पल, आई कैन रिलेट. हमको भी अपने टाइम पे होता था यार, JEE एडवांस टफ है, नहीं होगा तो क्या. सो द पहली चीज है ना, ये एटीट्यूड नहीं होगा. ये एटीट्यूड ही नहीं होना चाहिए हमारे अंदर. हमारा एटीट्यूड शुड बी कि यस वी कैन डू इट. अरे एडवांस है, करेंगे, मेहनत करेंगे तो क्यों नहीं होगा. तो ये पॉजिटिव एटीट्यूड ना तुमको एक पुश जरूर देगा कि यार एटलीस्ट ट्राई.
बिकॉज होता क्या है, जब तुम पहले से ही दिमाग में ये गेट अपना बंद कर लेते हो ना कि यार नहीं, आई कैन नॉट डू दिस, इट इज वेरी टफ, लोगों का सुन के, खुद अभी तक पढ़ा नहीं बट लोगों का सुन के, या फिर पढ़ के देख लिया तो उसको पेशेंस से नहीं पढ़ा, या फिर जल्दी उससे हार मान गए, तो ये एटीट्यूड हमको ये आगे लीड करता है कि यार नहीं होगा, हमारा रिजल्ट नहीं आएगा। और सेकेंड थिंग, ये तो हो गया टेस्ट देने से पहले, देन टेस्ट देने के बाद रिजल्ट नहीं आया, मार्क्स नहीं आए, सो वॉट, फेलियर आ गया, आई कैन नॉट बियर दैट। सो जो ये फियर ऑफ फेलियर है ना, तो इसको अपना एनिमी मत कंसिडर करो, फेलियर को हमेशा एक अपना फ्रेंड कंसिडर करो, कि फेलियर इज समथिंग विच हेल्प्स यू टू अंडरस्टैंड कि यार तू यहाँ लैक कर रहा है, मैं तेरा एक ऑन पेपर प्रूफ हूँ, देख तू यहाँ मिस्टेक कर रहा है, सो इट हेल्प यू टू सी ओके आई एम लैकिंग इट हेयर, सो डोंट टेक इट एज अ, और ये कोई ठप्पा नहीं है तुम पर, आपके ग्रैंड टेस्ट होते हैं, आप ग्रैंड टेस्ट में भी कई बार, मेरा पहला ग्रैंड टेस्ट था, मैं छोड़ देता था, मतलब डरता था यार खराब हो गया तो क्या, डर के कुछ नहीं होगा, द फैक्ट इज कि एक्सेप्ट कि हाँ फेलियर आएगा, मैं फेलियर को लूंगा या लूंगी, उस फेलियर को मैं एग्जामिन करूंगा और फिर उस पर दोबारा से परफॉर्म करूंगा, सो द फेलियर इज अ पार्ट, इट इज बेसिकली हेल्प, इट इज अ प्रोग्रेसिव पार्ट, तो ये प्रोग्रेस में हेल्प करता है। सो टू थिंग्स, फर्स्ट डोंट हैव दिस एटीट्यूड कि ये टफ है, ये टफ है, आई कैन नॉट डू दिस, यू कैन डू दिस एंड यू विल डू दिस डेफिनेटली, एंड सेकेंड इन केस सम हाउ मैं नहीं कर पाया, तो जो फेलियर है ना, दैट इज नॉट अ माई, एक तरह से कह लो कि टैग लाइफ टाइम का कि यार ओके मैं तो फेलियर हूं, नो, बहुत होते हैं जो नहीं कर पाते, बहुत अच्छे भी होते हैं जो नहीं कर पाते, बट वो आपका एक फ्रेंड है जो आपको हेल्प करेगा कि सी दिस इज वेर यू आर लैकिंग, जस्ट हैव कॉन्सेंट्रेशन ऑन दैट। सो आई थिंक नॉट ओनली JEE मेंस एडवांस बट थ्रू आउट योर लाइफ इट विल हेल्प यू। मैं एक अपना एग्जाम्पल दे देता हूँ स्टूडेंट्स, जैसे आई यूज टू अपीयर फॉर द एंट्रेंस एग्जाम्स आफ्टर माई क्लास 12, तो JEE मेंस में बहुत अच्छा ऑल इंडिया रैंक आया था, जैसे कुलदीप का ऑल इंडिया रैंक 16,000 17,000 समथिंग है, आई वॉज ऑल्सो ऑलमोस्ट सेम रैंक, बट I could not get selected in IIT. एक बार आपको demotivation जरूर मिलती है, आप लोग सोचते हो कि मेरा टारगेट था IIT में जाना, I could not achieve it. But ये जो preparation है, ये आपको बहुत कुछ सिखाती है, जरूरी नहीं है कि आप, अगर end goal आपका achieve नहीं हुआ तो you give up and you feel depressed. थोड़े time के लिए आपके अंदर वो feeling आएगी and it is but obvious. आपने इतनी मेहनत करी है, आपने बहुत aggressively तैयारी करी थी, 2 years के बाद आपका end result अगर IIT नहीं आया तो पैक तो आया, तो उससे खुश होके आगे का मोटिव सेट किया, तो मैंने उसके बाद 2 या 3 साल बाद स्टार्ट करा MBA की तैयारी करना, और जब कैट की तैयारी करी आई वॉज अमंग्स द टॉप ऑल इंडिया 5,000 रैंक्स, तो कैट में 97 point something percentile था, तो टॉप 3% में आना इट इज अ बिग थिंग। तो देखो अगर आपका एक फेलियर होगा तो वो आपको जरूर अगले सक्सेस की तरफ लेके जाएगा, यू हैव समथिंग टू लर्न फ्रॉम दिस प्रोसेस, जैसे काला सर ने बोला बहुत लंबा प्रोसेस है, इसको ब्रेक डाउन करो, इसकी लर्निंग्स आइडेंटिफाई करो एंड वर्क ऑन विद अ पॉजिटिव एटीट्यूड। एक गोल नहीं अचीव हुआ कोई बात नहीं, अपना नेक्स्ट गोल की तरफ आगे अपनी जर्नी को एनालाइज करो और उसकी तरफ सेट करो। विशाल सर, एनीथिंग यू वांट टू ऐड टू दिस क्वेश्चन कि हम फेलियर से डरते हैं, क्या करना चाहिए हमें? विशाल सर प्लीज। श्योर सर, थैंक यू। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये देखना चाहिए कि वी आर प्रिपेयरिंग फॉर JEE advance. Just you have this thought, you should have this thought only in mind, okay? आपने ये नहीं सोचना कि ये पेपर टफ है, ये पेपर इजी है, ये आपने कुछ नहीं सोचना, लोग बहुत कुछ बोलते हैं, नहीं आपने कुछ नहीं सोचना, यू जस्ट फोकस ऑन NCERT। आप ये मत सोचो कि आपने पेपर देना है NCERT का, आपने पेपर देना है मेन का, आपने पेपर देना है एडवांस का, आपने ये बिल्कुल नहीं सोचना। हम पढ़ाई करते हैं नॉलेज के लिए, आपने NCERT का पहला वर्ड से पढ़ाई करनी शुरू करनी है, जस्ट फोकस एंड फॉलो द NCERT। आपने NCERT को बहुत अच्छे से करना है, एक एक वर्ड फॉलो करना है, एक एक फॉर्मूला देखना है, ये सोचना है कि फॉर्मूला आया कहां से, जो क्वेश्चन आप करते हो आप उसको कितने वे से कर सकते हो, आपने ये सोचना है NCERT का। नेवर confused yourself कि this is CBSE, this is main, this is advanced. No, main और advanced वो आपके concepts check करेंगे, वो आपकी knowledge check करेंगे। तो आपने सिर्फ questions को रट्टे नहीं मारने, physics के questions को रट्टे नहीं मारने, chemistry को रट्टा नहीं मारना कि ये important है ये आएगा, important के पीछे नहीं जाना।
आपने ऐसे पढ़ाई करनी है, एक एक चीज आपको अच्छे से आनी चाहिए, एक एक कंसेप्ट आपको फॉलो करना है और उसको आपने अप्लाई करना है। अप्लाई कहाँ करना है? सीबीएसई के क्वेश्चंस पेपर ले लेने हैं वहां अप्लाई करो, जेडब्ल्यू मेन के पेपर ले लेने हैं वहां अप्लाई करो, एडवांस के प्रीवियस ईयर पेपर लेने वहां अप्लाई करो। वहां से आपको ऑटोमेटिकली पता लग जाएगा कि आपको और क्या करना है और प्रैक्टिस के लिए आपको और क्या कर सकते हैं, या जो आपका गुरु है मेंटोर है आप उससे पूछ लो कि मैंने ये कवर अप किया है और मैं आगे क्या क्या कर सकते हैं। सो दिस वे यू कैन प्रोसीड। अपने आप को बहुत कंफ्यूज और कॉम्प्लेक्स मत बनाओ, लोगों की बातें मत सुनो कि ये बहुत टफ है। कुछ टफ नहीं है, इट्स डिपेंड अपॉन योर प्रिपरेशन एंड द पाथ यू फॉलो टू प्रिपेयर दीज थिंग्स। ओके, आप जो पाथ फॉलो करोगे उसको प्रिपरेशन करने के लिए, कुछ भी टफ नहीं होता, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता। इट जस्ट द नॉलेज एंड द वे यू लर्न द थिंग्स। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू। थैंक यू सर, वेरी वैल्यूएबल वर्ड्स। सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम रवि रॉय सर। सर, व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ हेल्दी डाइट स्पेशली इन दिस लॉकडाउन पीरियड? व्हाट डाइट शुड स्टूडेंट्स फॉलो? थैंक यू Nidhi. So good afternoon to all of you. Good afternoon, sir. You see, during this current lockdown, from about last 6 months, students are feeling monotony in their life because of the longer stay in their home and also attending online classes from morning to evening, both in the school and the institute. Then they are missing the real classroom situations. I'm talking to the students, I'm taking their view. They are missing the real classroom situations in which they make discussions with the teachers, interactions with the teachers, and also in the free time, they chat with their friends. Scientists believe that people need to break monotony in their life rather than enjoy food itself. So students take light snack breaks between online classes and also during your self-study. But please do not overeat. Now question is, what food should be taken during the lighter snacking? See, there are two chemicals, serotonin and dopamine, which are known as happy chemicals produced in our body, as it makes us feel good and also gives us pleasure and satisfaction. Food which are rich sources of serotonin and dopamine are, among the fruits are banana, pineapple, and nuts like almond and walnut. And also milk, paneer, sprouted seeds like moong and blackcurrant, soybean, eggs and beans. Another useful chemical which keeps our body cells active and healthy and also young, these chemicals are known as antioxidants. The food is the source of antioxidants. I will categorize the food which give us the antioxidants. Among fruits are apple. You know a very old proverb that an apple a day keeps the doctor away. Now, orange, grapes, mango, but always take seasonal and fresh fruits. Nutritionists always suggest us to take the fresh vegetables and fresh fruits. Reason being, they have the nutrients in them. Then vegetables which give us the antioxidants are carrots, spinach, tomatoes, onion, garlic, and eggplant. We can make the salad also of these, like fruits or the vegetables, which can be a good snacking. Then some dessert like dark chocolates are also good in antioxidants. But I suggest please avoid the fast foods like wafers and namkeen as far as possible.
Now, other than food, there are many of the physical activities that also give us the happiness and that break the monotony from our life. And those are the morning walk, jogging, cycling, pranayam, like anulom and vilom. I am myself doing it in the morning with my missus. I'm going for morning walk, and after that, I'm doing pranayam, anulom and vilom. That enriches oxygen in your body, particularly brain. And also meditation. Then there are other things like chat with your friends on mobile or WhatsApp. Interact with your family members. I'm having interaction with my students. Like they have some doubt, they are asking the doubts on the WhatsApp, and I'm trying to clear those doubts. So like that, you can keep yourself engaged, and instead of feeling monotonous, you should feel engaged. Then hobbies like listening to soothing music, Atri sir was telling about reading good books, gardening. All you can be a helping hand at home, helping your mother in the kitchen. Concluding, I can say that the diet which we have discussed, the food which we have discussed, and also the physical activities which we have discussed, these things, if we follow, then you will observe that time has wings, it follows, it flies, and you will not feel any monotony in your life. Time will fly like anything, and you will go through this monotonous period. That's all. Thank you. Thank you, sir. Thank you. I think students ko kya hum sabko ye diet follow karni chahiye. So abhi mere dimag mein bhi ek question aaya. Bacche pooch rahe the ki ye toppers aisa kya khate hain jo itna acha ye score karte hain, itna acha ye pad paate hain, apna timetable follow karte hain. To Ishita, main aapse jaanna chahungi ki aapne aisa kya khaya? Kya thi aapki happy diet, happy meal? मैं फ्रूट्स ज्यादा खाती थी क्योंकि फ्रूट्स अभी सर ने बता दिया कितने हेल्दी होते हैं, तो फ्रूट्स हो गया, या फिर मैं बिस्किट में ओरियो बिस्किट खाती थी, बस यही सब वेजिटेबल्स लेती थी. मैं फास्ट फूड को अवॉइड करती थी, बस इतना सबको कहूंगी कि बाहर का खाना कम ही खाओ, ज्यादा नहीं खाना चाहिए. थैंक यू इशिता. अब हम दृष्टि से भी पूछेंगे. दृष्टि आप बताओ, व्हाट वाज योर हैप्पी मील? मैम मेरे लिए मेरी हैप्पी मील जो भी सीजनल फ्रूट्स खाते हैं वो है, और लाइक हम वो छोले या चने को बॉईल करते हैं ना, तो उसके अंदर से प्याज टमाटर काट के वो खा लेना, ये है. तो मतलब मैं अपने उस पर बोलूंगी कि सबको हेल्दी ही खाना चाहिए, और एक रूल सबको बना लेना चाहिए कि दिन की एक डाइट फ्रूट्स जरूर होनी चाहिए. वो बहुत हेल्प करते हैं, क्योंकि पहले मैं फॉलो नहीं करती थी ये सब, लेकिन लॉकडाउन के टाइम में मैंने थोड़ा फॉलो करना शुरू करा, और मैंने खुद देखा है कि बहुत डिफरेंस होता है इससे आपकी लाइफ पे. तो फ्रूट्स मस्ट है, बाकी दूध जरूर पीना चाहिए, और वेजिटेबल्स खाओ और बाहर का अवॉइड करो. ओके दृष्टि. अच्छा दृष्टि, मैं आप ही से पूछना चाहूंगी कि जैसे आपने कोचिंग की, तो व्हाट इज द रोल ऑफ कोचिंग, आपको कोचिंग ने कैसे फायदा दिया? मैम मैं अपना कहूँ तो कोचिंग हैज प्लेड अ ट्रेमेंडस रोल इन माय दिस 2 to 3 years जर्नी. बिकॉज कोचिंग हम सिर्फ लर्निंग के लिए नहीं होती है, इट्स फॉर स्मार्ट लर्निंग. हमें बहुत ज्यादा स्मार्ट टेक्निक्स पता लगता है, शॉर्टकट टेक्निक्स पता लगता है. अब जैसे अगर हम घर पे पढ़ रहे हैं, हमने एक क्वेश्चन सॉल्व करा तो हमने एक भी ऐसे करा होगा, लेकिन जब हम कोचिंग ज्वाइन करते हैं, जो हमारे मेंटर्स हैं, जो हमारे टीचर्स हैं, वो हमें 4 to 5 वेज बताते हैं. जैसे विशाल सर है, कालरा सर है, वो हमें बताते हैं कि अगर हमने एक क्वेश्चन करा है तो उसके 5 और क्या तरीके हैं करने के, जो हमें ऑटोमेटिकली हेल्प करते हैं, क्योंकि हमें पता लगता है कि इस टाइम पे जब हम मेंस प्रिपेयर करते हैं तो हमें चाहिए कि हमें शॉर्टकट्स पता लगे कि कैसे हम टाइमली अपने क्वेश्चन सॉल्व कर पाए. तो उसमें कोचिंग एक बहुत ट्रेमेंडस रोल प्ले करता है. और सबसे बड़ी बात है, आपको एक स्टडी एनवायरमेंट मिलता है, आपका प्रॉपर शेड्यूल बनता है,
घर पे बैठ के वो स्केड्यूल बिल्कुल नहीं बनता, आपको एक आपके ना सर पे प्रेशर होता है कि हाँ आज इंस्टीट्यूट जाना है, कल मेरा टेस्ट है, एक महीने बाद मेरा ग्रैंड टेस्ट है, मुझे प्रिपेयर करना है, मुझे उसमें अच्छा प्रिपेयर करना है। क्योंकि यूनिसन में जैसे पीटीएम्स बहुत रेगुलर होती है, पीटीएम्स में हमारा रिपोर्ट कार्ड बनता है, तो हमें होता है कि यार रिपोर्ट कार्ड में अच्छा परफॉर्मेंस आना चाहिए, पेरेंट्स आते हैं और देखते हैं रिपोर्ट कार्ड एंड ऑल। और जब आप कोचिंग में रहते हो ना तो एक प्रॉपर गाइडेंस के अंडर रहते हो आप, क्योंकि आप जिन टीचर्स से सराउंडेड होते हो वो हर मोमेंट पे आपके साथ होते हैं, वो आपको गाइड करते हैं कि आप यहाँ लैग कर रहे हो, यू शुड हैव मतलब कि आपको इसमें और ज्यादा मेहनत करनी चाहिए, यू शुड फोकस ऑन दिस सब्जेक्ट मोर, और एक रियलिटी चेक वो आपको टाइम टू टाइम देते रहते हैं। और स्मार्ट क्लास बहुत अच्छा है, जैसे आज के टाइम में हर बच्चे को शौक होता है जैसे स्मार्ट क्लास में, तो केमिस्ट्री में हमने स्मार्ट क्लास में जैसे कि मेटलर्जी थी वो देखी थी, और इवन हमने ड्रग्स वाला एक चैप्टर था मेडिसिन वाला केमिस्ट्री ने एवरीडे लाइफ, हमने वो भी स्मार्ट क्लास पे देखी थी। और बहुत अच्छी फैकल्टी है, डेली टेस्ट होते हैं हमारे, रूटीनली भी टेस्ट होते हैं, और सबसे बड़ी बात जो टीचर और स्टूडेंट का इंटरेक्शन है वो बेस्ट है, क्योंकि क्लास साइज बहुत छोटा होता था हमारा, 30-40 होते थे मैक्सिमम स्टूडेंट, और हर टीचर को हर एक बच्चे का पता होता था, हमें कभी मतलब हिचकिचाहट नहीं हुई या हम कुछ अजीब सा फील नहीं करते थे अपने टीचर से कुछ भी पूछने में कि सर हमें डाउट है आप हमें बताओ, और वो भी हमेशा एवर रेडी होते थे, वो हमारे साथ रुकते भी थे लेट, वो जल्दी भी आते थे हमारे डाउट्स क्लियर करने। तो एक बहुत ही फ्रेंडली और हेल्दी रिलेशनशिप था बिटवीन द टीचर एंड द स्टूडेंट्स, जो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी बच्चे की लाइफ में, क्योंकि आजकल हम वही देख रहे हैं कि जब ऑनलाइन है तो वो एक टीचर और स्टूडेंट की इंट्रैक्शन कम हो रही है, तो लेकिन जब हम होते हैं फिजिकली वहाँ प्रेजेंट होते हैं तो वो बहुत अच्छी इंट्रैक्शन होती है। और मैं यही कहूंगी कि एवरीवन शुड ऑप्ट फॉर कोचिंग, और मतलब मेरे लिए यूनिसन बेस्ट था अगर मैं अपने एरिया में देखूं, क्योंकि ट्रैवलिंग में यार कौन इतना टाइम खराब करे कि 4 घंटे तो आपके ट्रैवलिंग में ही जा रहे हैं, तुम पहले ही थक गए पढ़ोगे क्या तुम फिर, तो मेरे लिए 20 मिनट्स का रास्ता होता था, और बैच साइज कम होने की वजह से कभी कोई दिक्कत नहीं आई, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी थी, तो अपना टाइम तुमने सेव करना है, इस टाइम वेस्ट नहीं करना ज्यादा, तो उसके लिए मेरे लिए बेस्ट लगा। और मैं सबको कहूंगी कि यू शुड ट्राई, क्योंकि तुम खाना भी बिना चखे नहीं देखते कि कैसा है, तो तुम्हें ट्राई एक बार करना चाहिए, बिना ट्राई करे तुम ये नहीं कह सकते कि नहीं यार कोचिंग अच्छी नहीं है या हम घर पे ही हमारा रैंक AIR 1 आ जाएगा, नहीं तुम्हें गाइडेंस की जरूरत है, अल्टीमेटली तुम्हारी मेहनत है लेकिन वो गाइडेंस तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है, जो मुझे यूनिसन से मिली एंड आई एम वेरी थैंकफुल फॉर दैट। ओके दृष्टि, वेल सेड। ओके इशिता, व्हाट आर योर पॉइंट, व्हाट आर योर व्यूज कि कोचिंग ने आपको कैसे हेल्प किया? जो दृष्टि ने पॉइंट्स बोले वो मेरे लिए भी सेम थे, बट जो एक चीज यूनिसन से मुझे मिली है और जो बाकी पेरेंट्स को बच्चों को बहुत इफेक्ट करती है, वो है कि यूनिसन की जो फीस है, जो फीस स्ट्रक्चर है वो बहुत ही मॉडरेट और नॉमिनल है, और तो और जो ऊपर से जो स्कॉलरशिप टेस्ट जो हर साल कंडक्ट होता है उससे भी बहुत ज्यादा एडवांटेज मिला था मुझे। प्लस वन में मुझे 50% स्कॉलरशिप मिल गई थी और प्लस टू में मुझे 40% स्कॉलरशिप मिल गई थी, तो इससे क्या है बहुत बड़ा फायदा हमें ही नहीं, एक तरह से मोटिवेशन भी मिलती है, पेरेंट्स को भी फायदा है, ठीक है ना। और मैं तो हर एक बच्चे को कहूंगी कि आप स्कॉलरशिप टेस्ट जो है यूनिसन का दो, इससे आपको पता लगेगा। और दूसरी चीज जो है मोटिवेशनल सेमिनार्स और टॉक शोज, जैसे कि अभी हो रहा है वैसे भी बहुत सारे मोटिवेशनल सेमिनार्स भी होते थे हम यूनिसन में, तो उससे क्या होता था कि जो टॉपर्स आते थे ना स्टेज पे उनको देख के हमें होता था कि यार हमें भी एक दिन वहां स्टेज पे जाना है, हम भी अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से स्कोर करेंगे ताकि हमें भी मौका मिले, तो उससे भी एक तरह से हमें सीखने को भी बहुत कुछ मिलता था और मोटिवेशन भी मिलती थी, नई चीजें भी सीखते थे। Yes, I agree, totally agree with you, Ishita. So, Kuldeep, आप कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में? Yeah, so I think Drishti and Ishita ने सारे points बहुत ही अच्छे से cover up करे हैं। So, तो वही एक last में है कि क्योंकि
टू इयर्स की जर्नी होगी आपकी, तो हैव टू थिंक कि 2 साल में सब कुछ होगा, नेगेटिव भी आएंगे पॉजिटिव भी आएंगे, बट अ गुड इंस्टीट्यूट अ गुड टीचर, आप उनके साथ वो आपसे कितना इंटरेक्ट करते हैं, आप कितना वन ऑन वन अटेंशन आपको मिलता है, दैट रियली गाइड्स यू एंड डेफिनेटली वो मोटिवेट भी करते हैं एंड दे नो बेटर देन यू कि आप कहाँ लैक कर रहे हो. सो दिस ये जो एक केयर मिलती है दैट इज व्हाट आई थिंक वन शुड लुक फॉर. एंड फॉर एग्जाम्पल विशाल सर है वो बहुत सपोर्ट करते हैं, अगर आप उनका एक मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू देखो, जिसे पहले बताया कि 5 questions 5 तरीके से सॉल्व होते हैं एंड वो ये भी पता है कि कहाँ तुम लैक कर रहे हो. सो ऐसे एक एम्बियंस मिलना इज मोर इम्पोर्टेंट. तो आई थिंक दिस इज व्हाट आई रियली वांटेड टू से टू ऑल. ओके, राइटली सेड कुलदीप, आई टोटली एग्री. एज यू हैव सेड दैट स्टूडेंट्स गेट time to time motivation here. Like last year, I remember we conducted UTSE, Unison Talent Search exam, in which more than 900 students participated. Then we conducted felicitation ceremony, Sankalp, in which scholarships and prizes were given to the toppers. What's unique about Unison is that we conduct PTMs frequently. Even during COVID-19, we conducted online PTM last month, because we believe that parent suggestions and feedback are very important for student success. So from last 4 to 5 years, as you all know, that Unison Institute is producing excellent results, not only in CBSE, but in entrance exams as well. So this year, 6 students scored above 95% in 12, 10 students scored above 95% in 10 board, and 9 students scored perfect 100 in maths. So all because of the experienced teachers, competition gurus, individual attention which is given by them, and the study material and the grand test provided by the Unison Institute. So now over to you, Jatin sir. Okay, thank you Didi ma'am for being a good host, and I would like to thank everyone who is present here, to the respected teachers, to the students as well. They're not students anymore, they are like friends, and like almost like Kuldeep ne to engineering complete kar li hai, so next year he'll be working with an MNC Z associates. So we wish all these students a very charming and a very successful career, full of happiness, full of contentment, students. And to the respected teachers, all of us have worked hard over the last 1 week to make this event a good success, and I'm sure the students, the parents who are watching this, they have so many takeaways. Vivek Atre sir ne aaj seminar jab start kiya webinar, to unhone bahut important cheeze highlight kari, how to be successful, what are the parameters of success. To aap sabne bachcho ne ye points apne mind mein, apne zehen mein dalne hain, that courage is required, contentment is required, overall hobbies pursue karna, creativity careers mein honi chahiye. Then we went on, sir has highlighted the COVID-19 situation. It has given you ample time to analyze and motivate yourself as well. Aapne kahan pe aapki strengths hain, kahan pe aapki weaknesses hain, wo aapko analyze karni hai, unke upar kaam karna hai, and it's better that you turn your weaknesses into your strengths now. Sit with your family members, discuss with positive friends, jo aapki company honi chahiye wo bhi positive honi chahiye. विशाल सर ने बहुत अच्छे इनपुट्स दिए कि बच्चों को कैसे पॉजिटिव रहना है. सर हैज कालर सर हैज टॉट मोर अबाउट टाइम मैनेजमेंट, एंड वीरेंद्र सर हैज सेड हाउ टू स्टडी इफेक्टिवली ड्यूरिंग दिस ऑनलाइन क्लासेस. सो इट वाज ओवरऑल अ वेरी नाइस एंड एन इंटरैक्टिव सेशन विद एवरीवन आउट देयर. बहुत सारे अच्छे क्वेश्चंस भी बच्चों ने पूछे. सो वी हैव ट्राइड टू आंसर द सिलेक्टेड क्वेश्चंस, ड्यू टू टाइम कंस्ट्रेंट वी कुड नॉट आंसर देम ऑल, बट ऑल इन ऑल सो वी फील proud about this, that we have conducted this webinar, and we will look forward to have this webinars repeatedly. Jo humne ye name diya talk show ka, we are trying that let's make it a regular series of talk shows, wherein if you people give us the suggestions, parents and the students collectively, we can keep it a regular quarterly webinar for all the students as well as the parents also. So stay connected and stay tuned, and we wish you all the very best in your careers. Thank you. Thank you Nidhi ma'am. Thank you everyone, it was really an interesting session. Thank you all the competition gurus, you enlighten us, all of us and our students. Thank you Ravi sir, Kalra sir, Vishal sir, Virendra sir.
for the valuable inputs. And also thanks to our proud achievers, Kuldeep, Ishita, Drishti, to inspire the younger aspirants with your experiences. Thank you so much for coming. Thank you, ma'am.